ধন্যবাদ সবাইকে। আসুন আমরা মূল ছবিতে মালদান করার জন্য আমি পরে সবার জন্য আসবো। এবার দেবশ্রীদা, যিনি বেসিক্যালি খুব এবারে শুনুন, দেবশ্রীদা সোনির তরফ থেকে সোনির জেনারেল ম্যানেজার এই ইস্টার্ন জোনে, তাকে দিয়ে আমি দেওয়া হচ্ছি। সামনে বছর দিয়ে শুরু হয়েছে না, সামনে বছর দিয়ে শুরু হয়েছে, সামনে বছর এখানেও একটা অনুষ্ঠান হয়েছিল, তো আমি এসেছিলাম সেই ওয়ার্কশপে, এবং আবার এই দ্বিতীয়বার আমার সাথে এসে উপস্থিত হয়েছে দমদম পৌরসভার উপপৌর প্রধান বরুণ নট্ট, আরও অনেক সম্মানীয় ব্যক্তিরা আছেন। প্রত্যেকবারই বিচিত্রদা আমাদের একটা কার্ড দিয়ে আসে এবং বলে কি যে করে আসতেই হবে যতই কাজ থাকে। তো আমাদের একটা আজকে ওই উদ্বোধন ছিল, সেই অনুষ্ঠানটা চলছিল ওই আমাদের সচেতনার পরিবেশের উপরে, ওই রেডিও মির্চিতে একটা অনুষ্ঠান ওই 11টা থেকে 11:30 যেটা মিলে এখন দেখাচ্ছি, সেই অনুষ্ঠানে প্লাস্টিক বর্জন করুন, গাছ লাগান, প্রাণ বাঁচান এবং জল ধরো, জল ভরো সেই, এবং সাথে সাথে আমাদের পৌরসভা অন্তর্গত যদি কেউ থাকেন, নিশ্চয়ই আছেন অনেকে, তাদের কাছে নিশ্চয়ই আজকে এখানে অনুরোধ করব যে আমরা বাড়ি বাড়িতে আপনাদেরকে দুটো বালতি দিচ্ছি, সেই বালতিটার মধ্যে একটার মধ্যে যেটা খুব তাড়াতাড়ি জল যে গার্বেজটা পচন হয়ে যায়, একদিনের বেশি থাকে না, সে এটা একটা বালতিতে রাখবেন, আরেকটা বালতিতে যেটা অনেক দিন থাকে সেটা নষ্ট হয় না সেটা আরেকটা বালতিতে রাখবেন, আর আমাদের সুইপাররা গিয়ে সেই মালটা আপনার বাড়ির সামনে দিয়ে গাড়ির মধ্যে করে নিয়ে নেবে। এই সেই অনুষ্ঠানে আজকে উদ্বোধন ছিল, মন্ত্রীরা এসেছিলেন, তাই আসতে একটু লেট হলো, তাই একটু আপনাদের কাছ থেকে ক্ষমা চেয়ে নিচ্ছি। এবং আপনারা প্রত্যেক বছর এই ওয়ার্কশপটা করেন, কি সুন্দর সুন্দরভাবে ছবিটা কীভাবে তোলা যায় তারই একটা ওয়ার্কশপ করেন, অনেক যারা পুরনো ফটোগ্রাফার আছে তাদের কাছ থেকে অনেক কিছু, যারা জুনিয়র ফটোগ্রাফার যারা এর মধ্যে ইন্টারেস্টেড তারা কিন্তু তাদের কাছ থেকে অনেক কিছু শিখতে পারে, এবং যে কোনো কাজেরই যদি ওয়ার্কশপ করা হয় সেখান থেকে যারা নতুন নতুন যারা শিখার
বা যে কোনো প্রফেশনে নতুন নতুন ছেলেরা যোগ দেয় তাদেরকে কতটা উপযোগী এই ওয়ার্কশপগুলো, সেটা নিশ্চয়ই যারা আপনারা সামনে বছর এসছেন বা এই বছর এসছেন তারা সঠিকভাবে বুঝতে পারে যে হ্যাঁ সত্যি তার থেকে কতটা আমরা নিজেরা গেইন করতে পারি, লাভ করতে পারি। এবং নিশ্চয়ই আগেবার যা ভিড় ছিল তার থেকে এবার অনেক বেশি দেখছি, এবং আমার এটা দৃঢ় বিশ্বাস কি হয়তো আগে বছর যখন আসবো মনে হয় এই হলে বসার জায়গাটাও মনে হয় থাকবে না, আরও বড় বড় হল হয়তো তাদেরকে খুঁজতে হবে, কেন এক বছরের মধ্যে যা আগে ছিল এই বছর তার থেকে দুগুণ হয়ে গেছে। নিশ্চয়ই সামনে বছর আমি আশা করছি আরও বড় হল হয়তো আপনাদের লাগবে। আমাদের দমদম পৌরসভার পক্ষ থেকে আপনাদের সবাইকে শুভেচ্ছা রইল, আপনারা নিজের প্রফেশনে আরও ভালোভাবে কাজ করুন এই শুভেচ্ছা থেকে শুভেচ্ছা রেখে আমি নিজের বক্তব্য শেষ করছি। নমস্কার, ধন্যবাদ। এবার সব দমদম ফটোগ্রাফি ওয়েলফেয়ার সোসাইটি অ্যাসোসিয়েশন তার উদ্যোগে এবার মনে হয় দ্বিতীয় বর্ষে বললো আমরা প্রথমবারও এসেছিলাম, এবং এই সভায় উপস্থিত আছেন আমার দমদম পৌরসভার মাননীয় পৌর প্রধান হরিন্দর সিং মহাশয়, আছেন ফটোগ্রাফি দাদা ভাই বোন দিদি ভাইরা, এবং আমি সবাইকে শুভেচ্ছা জানাই ওই ওয়ার্কশপের মাধ্যমে। নতুন নতুন যারা আমাদের ফটোগ্রাফি শিখছে তারা অনেক কিছু শিখতে পারবেন, এবং এই ফটোগ্রাফি যারা করেন আমার মনে হয় তাদের খুব দায়িত্ব নিয়ে খুব রিক্স এমন জায়গায় এমন ফটো তুলতে হয় আমি যেটুকু বুঝেছি আর কি, তারা খুব রিক্স এবং দায়িত্ব নিয়ে কাজটা করে, এই জন্য তাদের অনেক অনেক ধন্যবাদ। এর সঙ্গে আমাকে দেবু বলছিল যে আপনারা ওই বৃক্ষরোপণ এবং জল অপচয় বন্ধ করুন, প্লাস্টিক বর্জন করুন এই প্রচারটাও করছেন, এই জন্য আপনাদের অনেক অনেক ধন্যবাদ। এবং আপনারা খুব ভালো করে ফটোগ্রাফি ওয়ার্কশপ করুন, আপনারা আপনাদের সঙ্গে এবং পাশে আমরা সবসময় থাকবো যে কোনো প্রয়োজনে। আমাদের দমদম পৌরসভার চেয়ারম্যান সাহেব বলেছে আমরা নিশ্চয়ই আপনাদের পাশের সঙ্গে থাকবো। এইটুক বলে সকলকে নমস্কার জানিয়ে আমার ক্ষুদ্র বক্তব্য শেষ করি। মাইক্রোফোন তুলে দিচ্ছি, এখন সমস্ত দায়িত্ব ওনার, ওনাকে আপনাদের টিচিং দেবেন, ভালো করে শিখবেন, কিছু কোশ্চেন করার দরকার থেকে কোশ্চেন করবেন, ভালো করে শিখে ওনার আপনারা ভালো হবেন সেটাই আশা করব। গুড মর্নিং, সো ওয়ান্স অ্যাগেন থ্যাংক ইউ সো মাচ দমদম ফটোগ্রাফি ওয়েলফেয়ার অ্যাসোসিয়েশন এন্ড দ্য সিনিয়র্স to invite us for the workshop, and being a part of Sony, once again I will give you the sincere thankful wish that ki aap log sab time pe aaye, aur kyunki workshop hota hai normally kya hota hai time pe kabhi koi aata hai jata hai, so aap log pehle se aa chuke the, that's a great thing and that's a good sincere thing. Okay, so start karte hain. Mera naam Saroj Kumar hai and I'm the technical regional manager for east and northeast, so east or northeast mein dekhta hu technically, and before that mera kuch purana experience hai, jaise aap logo ka sabka experience hai photography mein, so main Mumbai mein tha Bollywood industry mein advertising and industrial photography, phir main journalism mein shift hua and Hindustan Times join kiya, तो हिंदुस्तान टाइम्स में मैं 4 साल फोटो जर्नलिस्ट था, देन मैं सोनी में ज्वाइन किया हूँ, एंड सोनी में मुझे हो गया ऑलमोस्ट 6 ईयर, एंड पहले मैं दिल्ली में था, देन अभी मुझे कोलकाता भेजा गया है 2 साल पहले, एंड आई एम टेकिंग केयर ऑफ ईस्ट। सो मेरा लैंग्वेज हिंदी रहेगा और इंग्लिश रहेगा इफ यू डोंट माइंड, क्योंकि बंगाली थोड़ा थोड़ा 2 साल में मैं समझने लगा हूँ बट बोलने में तकलीफ होता है। ओके, सो जैसे बोलते हैं कि फोटोग्राफर वर्कशॉप, सो being a workshop, हम लोग बोलते हैं ना workshop, so workshop is nothing called, आप लोग को कुछ जानना है मुझे कुछ जानना है, because I am also a learner, मैं भी कुछ सीख रहा हूँ और आपसे कुछ सीखना चाहता हूँ, इसके लिए मैं workshop देने आया हूँ frankly, alright, so ये interaction रहेगा, मैं बोलूँगा कि आप interaction करें मुझसे, आपको क्या doubts है, क्योंकि photography is a very big thing, very long term, okay? एक दिन में 2 घंटे में 6 घंटे में ये कंप्लीट नहीं हो पाएगा,
ओके सो बीइंग ऑलरेडी यू आर ऑल फोटोग्राफर तो आप लोग ऑलरेडी फोटोग्राफी कर रहे हैं ओके सो द ओनली थिंग इज जो कसमकस होता है माइंड में दिमाग में कि यार ये कंफ्यूजन है यहाँ नहीं हो रहा है यहाँ फंस रहे हैं ये कैसे करना है मैं थोड़ा बहुत आपको हेल्प करूंगा उसके बारे में प्लस कुछ इक्विपमेंट्स हैं सोनी के गियर्स हैं कैमरेज हैं और सोनी का थिंकिंग क्या है सोच क्या है कैमरा कैसे बनाया उन्होंने और क्या सोच लेके बनाया है इसके बारे में कुछ डिस्कशन करेंगे आपके साथ प्लस हमारे साथ शायद मॉडल हैं सो विल ट्राई सम कुछ फोटो शूट करने के लिए वहाँ पे बाहर लॉन है ट्राई करेंगे कुछ फोटो शूट करने के लिए द एंड ऑलराइट क्वेश्चन पूछेंगे ना समझ में आ रहा है मैं कुछ बोल रहा हूँ राइट होप आप लोग सब हिंदी में कंफर्टेबल हैं राइट क्योंकि हिंदी हमारा मातृभाषा है बंगाली ऑफ कोर्स मुझे सीखना है धीरे धीरे बिकॉज मैं जब रह रहा हूँ यहाँ पे तो सीखना जरूरी है सो मुझे मराठी आता है बिकॉज मैं बॉम्बे में था 8 साल तो मुझे मराठी आता है आई कैन स्पीक मराठी गुजराती हिंदी उड़िया तेलुगु सॉरी इंग्लिश एंड थोड़ा बहुत तेलुगु ओके अभी बंगाली थोड़ा थोड़ा सीख रहा हूँ तेलुगु चप्पो ना ओके मैं तो थोड़ा बहुत बोल लूंगा बट यहाँ पे बोलता है कि नहीं पता नहीं है थोड़ा बहुत जानता हूँ इतना काफी नहीं बिकॉज एक्चुअली आई एम तेलुगु पर्सन ओके बट ब्रॉट इन बर्न एंड ब्रॉट इन बाहर आउटसाइड सो तेलुगु समझता हूँ थोड़ा बहुत कभी कभी नहीं भी समझता बहुत डिफिकल्ट वर्ड्स आता है ओके सो होप एवरीवन इज कंफर्टेबल ओके स्टार्ट सो बिफोर स्टार्ट आई जस्ट वांट टू नो कि यहाँ पे पहले कुछ वर्कशॉप हुआ था लास्ट ईयर शायद होपफुली राइट ओके एंड ऑलरेडी आप लोगों ने कुछ वर्कशॉप अटेंड किया होगा पहले भी कैन यू रेज योर हैंड किन किनों ने वर्कशॉप अटेंड किया है एनी ब्रांड इट डजंट मैटर करेक्ट और सोनी ने भी कुछ 15-20 दिन पहले एक वर्कशॉप किया था जोजे ब्रांडी का होटल हिंदुस्तान इंटरनेशनल पे सो हैव यू एवर हैविट कोई गए थे आप गए थे राइट ओके सो एनीवे वी ऑलवेज बीइंग अ सोनी कंपनी ऑलवेज ट्राई टू एजुकेट द फोटोग्राफर्स एज वेल एज हेल्पिंग देम विद जनरल फीडबैक्स एंड क्या होता है कि अदर टाइप ऑफ फोटोग्राफर जैसे कि बॉलीवुड इंडस्ट्री में क्या हो रहा है बॉम्बे के फोटोग्राफर्स क्या कर रहे हैं दिल्ली के फोटोग्राफर्स क्या कर रहे हैं और उनका स्टाइल क्या है तो हम लोग वर्कशॉप करते रहते हैं इवन हम लोग बाहर से मेंटर्स भी बुलाते रहते हैं वर्कशॉप कराने के लिए सो इट विल आई विल पर्सनली रिक्वेस्ट यू कि आप लोगों का भी कोई वर्कशॉप होता है थोड़ा सा टाइम निकाल के आप जाया कीजिए थोड़ा सा सुनेंगे सो इट विल बी मच बेटर टू हेल्प यू आउट एंड कोई बड़े बंदे ने बोला था कि लिसनिंग इज अ बिट गुड हैबिट आप सुनेंगे तो धीरे धीरे आप उस पर आपको वो चीज़ों को आपके माइंड में वो कॉन्सेंट्रेट होगा और आप उस चीज़ों को करने लगोगे सो सुनना इज वेरी गुड थिंग ओके तो स्टार्ट एंड अगेन सोनी कैमरे के बारे में जानते होंगे सब कोई एवरीवन कोई नहीं कौन नहीं जानता है कोई नहीं मतलब कोई हाथ नहीं उठा मतलब कोई नहीं जानता है अरे सब जानते हैं इन द सेंस एंड अनदर थिंग इज कोई मिररलेस कैमरा यूज कर रहा है यहाँ पे सोनी के कैमरेस 1-2 ये तो सामने बैठे ही है 3-4-5-5-6-7-8 एंड निकॉन ज्यादा हाथ उठना चाहिए कैनन ओ यहाँ पे कैनन का ज्यादा हाथ उठ रहा है इन द सेंस निकॉन इज लो एनीवे गुड थिंग सो more question one more question photography mein there is lot of things so photography kon kon kar raha hai aur video kon kon kar raha hai so video mein kon kar raha hai can you raise your hand for all right so video mein video camera aur dslr camera and photo mein obviously dslr mirrorless mix right aur jo both mix kar raha hai photo and video cinematography dslr cinematography great सो कुछ कुछ नहीं कर रहे हैं बिकॉज वो हाथ नीचे ही है ठीक है सो मैं एक छोटा सा वीडियो रन करना चाहता हूँ बिफोर दैट बीइंग सोनी का एक कैंपेनिंग है शायद इस साइड दिख रहा है आपको नहीं दिख रहा है इसको थोड़ा सा पीछे कर दें Thank you.
Wildlife, they are shooting wedding, they are shooting nightscapes, astro, all the genre, even underwater, all the genre this camera can perform, and it has done a tremendous job. That is our campaigning actually, because people has little bit thinking about their mind ki mirrorless hai, chota camera hota hai, light hai, ye kaise kaam karega, sahi jagah pe kaam karega ki nahi karega, does it a professional camera or not. So everyone has their mind कि ये एक्चुअली में सक्सेस है कि नहीं है. सो दिस कैंपेनिंग इज रन बिकॉज ऑफ दैट कि आप जितना भी आप एक्सट्रीम कंडीशन पे लेके जाओगे ये कैमरा विल परफॉर्म और आपको ये कैमरा प्रॉपर रिजल्ट देगा. दैट इज एक्चुअली द थीम इज. सो लेट्स कंटिन्यू. सो बेसिकली यहाँ पे मैक्सिमम जो मेरे एक्चुअली जो प्रिडिक्शन है वेडिंग ज़्यादा काम करते होंगे राइट. ओके सो वेरी लेस आर इन लैंडस्केप एंड ट्रैवल फोटोग्राफी और मे बी स्ट्रीट फोटोग्राफी. ऑलराइट सो आजकल जैसे वेडिंग में चल रहा है लोगों का काम बहुत ही स्पीड से हो रहा है. पहले का वेडिंग और आज के वेडिंग में बहुत डिफरेंस है. सो सिंस हम लोग बोलते हैं कि नॉर्मल कैमरा और मिररलेस कैमरा में क्या डिफरेंस है और पहले फिल्म हुआ करता था फिल्म में क्या डिफरेंस हुआ करता था. सो फिल्म में कोई काम किया हुआ है यहाँ पे सीनियर्स तो किए होंगे. फिल्म में काम किया है ग्रेट. इज देयर एनीवन मोर. ओके सो फिल्म के टाइम पे एक टीडीएस जॉब हुआ करता था. हम लोग आज के टाइम के लोग उसको टीडीएस बोलते हैं. पहले उसके उस टाइम पे जब काम होता था दैट विल बी मच बेटर फॉर देम बिकॉज वहाँ तक ही एक टेक्नोलॉजी सपोर्ट करता था. उसके आगे टेक्नोलॉजी नहीं था. उसके आगे टेक्नोलॉजी खत्म हो गया था. सो मैं फिल्म के टाइम में जब काम करता था आई वॉज इन द स्टूडियो डार्क रूम में मैं काम करता था प्लस ब्लैक एंड व्हाइट फिल्म को पिंक कलर जो आता है पता है किसने काम किया है ये पिंक कलर में हम लोग फिनिशिंग करते थे क्योंकि कॉन्ट्रास्ट सॉफ्ट करा किया जाए जहाँ पे कॉन्ट्रास्ट रह जाएगा उसको पिंक कलर करके सॉफ्ट करते थे. फिर डार्क रूम में जाके एनलार्जर में लगा के उसको आउट करते थे प्लस डेवलपर में डालो धो उसको टाइम दे के पहले कैलकुलेशन दो कि धो उसको कितना कॉन्ट्रास्ट तक धोना है. देयर इज ऑल लॉट ऑफ थिंग्स आर देयर इन द फोटोग्राफी. क्या होता था पेपर से लेके केमिकल से लेके सब कुछ यूज होता था. बट आज के टाइम में जब डिजिटलाइजेशन आया तो डिजिटलाइजेशन क्यों आया फर्स्ट ऑफ ऑल डिजिटलाइजेशन क्यों आया कोई बोल सकता है डिजिटलाइजेशन क्यों आया बिकॉज क्योंकि कंपनी जो भी मैन्युफैक्चरर कंपनी थे उनको जब लगा कि भाई हम लोग सिलोलाइट पे काम करते थे. ओके हम लोग जब फिल्म के टाइम पे काम करते थे कि ये टेक्नोलॉजी आगे और काम नहीं कर रहा है उसके ऊपर और कोई डेवलपमेंट नहीं हो पा रहा है. दे आर स्टक अप वो लोग खत्म हो गए वहाँ पे. उसके बाद क्या किए उन्होंने उसको जबरदस्ती डिजिटलाइजेशन में चेंज कर दिया. डिजिटलाइजेशन में जब चेंज हुआ तो हमको लगता था कि यार फिल्म तो अभी भी अच्छा है और फिल्म पहले ही बेहतरीन था बेहतरीन हुआ करता था. बट कैमरा कंपनी ने बोला कि भाई डिजिटलाइजेशन पे जाते हैं और हम लोग क्या करते हैं फिल्म को बंद कर देते हैं. तो अगर फिल्म कंपनी ने बंद कर दिया तो आप यूज करोगे क्या. यू आर फोर्स टू चेंज योर SLR कैमरा टू DSLR कैमरा राइट. आपको उन्होंने इनडायरेक्टली फोर्स किया कि SLR कैमरा से DSLR में जाओ क्योंकि उन्होंने फिल्म बंद कर दिया क्रोमाइट बंद कर दिया बहुत सारी चीज़ें बंद कर दिए. सप्लाई नहीं हुआ तो आप क्या है स्ट्रगल करने लगे. वो लोग बोले कि यार वो धोना बंद कर दिया और लैंप काम करना बंद कर दिया केमिकल मिल नहीं रहा है फिल्म नहीं मिल रहा है तो आप डिजिटलाइजेशन में धीरे धीरे स्विच हो गए. सो नाउ देयर इज अनदर थिंग इज कमिंग बिकॉज वी कॉल इट द मिररलेस इरा. ओके सो नाउ द कंपनी इज ऑल्सो डूइंग द सेम थिंग अगेन. व्हाट हैपेंड
DSLR से mirrorless में switch हो रहा है industry. It's been almost 4 year, 5 year we are into this market in Sony basically. Other companies also enter into mirrorless. क्या किया, क्या कर रहे हैं वो लोग कि धीरे धीरे DSLR धीरे धीरे बंद होने जा रहा है एंड दे आर लॉन्चिंग मिररलेस कैमरा. एंड इफ दे आर लॉन्चिंग मिररलेस कैमरा देन ऑब्वियसली यू विल फोर्स अनदर टाइम. अभी नहीं तो मे बी 1-6 महीने बाद, 1 साल बाद आप लोग क्या करोगे DSLR से हट के ऑटोमेटिक मिररलेस पे आओगे. इधर एनी कंपनी डजंट मीन दैट कि सोनी में आ रहे हो या निकॉन में जा रहे हो या कैनन में जा रहे हो, बट यू हैव टू स्विच बिकॉज ये फ्लो आपको ले जा रहा है. बिकॉज हम सोचते हैं कि यार हम जो कर रहे हैं वही है, बट हम नहीं समझते हैं कि वहां से जो हो रहा है वहां उससे बहते जा रहे हैं, राइट. सो ये फ्लो हो रहा है एंड इट विल बिकम टू मिररलेस एंड नाउ बिकॉज ऑफ दैट पीपल आर सेइंग दैट मिररलेस इज द फ्यूचर ऑफ फोटोग्राफी, करेक्ट. सो मिररलेस इज द फ्यूचर ऑफ फोटोग्राफी. सो फर्स्ट ऑफ ऑल व्हाट इज फोटोग्राफी, होप एवरीवन नोज दैट. कौन बोलेगा, बोलिए बोलिए बोलिए. सी आई सेड इट्स अ इंटरेक्शन, मैं आपको कुछ बताऊंगा, आपसे कुछ सीखूंगा, बिकॉज मैं फ्रेंकली बोल रहा हूं मैं कुछ सीखने आया हूं, इसलिए पूछ रहा हूं व्हाट इज फोटोग्राफी. अगर आप जानते होंगे चुप रहेंगे तो वो आपने अंदर रह जाएगा. सो फोटोग्राफी प्लीज प्लीज सी द वॉलंटियर स्केच ऑफ लाइट, यू कैन से हमारा ये काम करने चालू कर दिया. स्केच ऑफ लाइट देन एनीवन, इट्स ओके एनीवन. सी फर्स्ट ऑफ ऑल हाँ प्लीज माइक पर पीछे रुकिए, डोंट माइंड ये क्लासरूम नहीं है, जस्ट इंटरेक्शन सेक्शन है. In my opinion, photography can be, the word photography can be divided into two parts, right. Photo and graphy. Photo basically means light and graphy, as ma'am says, sketching of light. And photography, in my opinion, has two parts, science, which lies in our camera, and art, which basically lies in our vision and whatever we see or like. Great, great, correct. See, but this word, ye kahan se aaya? It's a Greek word basically, photos and graphers, right? So it's a photos and graphers, a Greek word. Then the engineers change it to photographers, like photo is separate with two words. Photos and graphers, photos is light, graphers painting with light, alright? And photography has two direction. Abhi kya bata hai ki, kaun sa direction, kya kya direction hai? One is still photography, another is motion photography, correct? सो स्टिल फोटोग्राफी एंड मोशन फोटोग्राफी देयर इज टू डायरेक्शन. हम जो बोलते हैं ना वीडियोग्राफी है, सिनेमेटोग्राफी है, दिस इज ऑल्सो ए पार्ट ऑफ फोटोग्राफी ओनली, बट वी कैन से इट ए मोशन फोटोग्राफी, ऑलराइट. एंड फोटोग्राफी इज लाइक द स्टिल फोटोग्राफी. सो हम लोग उसको दो डायरेक्शन में ले सकते हैं. तो एवरीथिंग इज लाइट, एवरीथिंग इज लाइट एज डिस्कस एंड इन्होंने भी बताया क्योंकि उसका स्टार्टिंग ही लाइट से होता है. इज दैट लाइट, देयर इज नो कैमरा is capture a single picture, all right. So let's continue. We have discussed, I want to just say, I just want to mention one thing that Sony company, everyone has know about very well ki Sony company ek acha company hai, bada company hai, whatever it is. It's not only Sony making the camera, not making only television, music system and all. Sony is the biggest role, जो आपका sensor बनाता है, okay? जो world में सबसे ज़्यादा sensor manufacturing करता है, that is Sony company. And Sony was the number one manufacturer of semiconductor device and worldwide and supplying to other companies. जितने भी आप company जानते हैं, camera related companies होते हैं, सारे सोनी के ही सेंसर यूज करते हैं. इवन आप आईफोन ले लो, मोबाइल फोन ले लो, सब में लिखा रहता है सोनी के, ओके, सेंसर है बोल के. सो वी आर द बेस्ट, वी आर द पायनियर फॉर द सेंसर मैन्युफैक्चरिंग एंड वी आर प्रोवाइडिंग टू अदर ब्रांड आल्सो. सो दिस इज थ्री कोर पार्ट बेसिकली. सो दिस इज दिस थ्री कोर पार्ट एंटर टेक्निकल थिंग विल बी ओवर. Entire technical thing will be over. उसके बाद कैमरे में किसने क्या दिया, किसने क्या नहीं दिया, वो आता है. Okay? So क्या हो सकता है ये तीन चीजें?
हम अगर कोई मैन्युफैक्चरर के पास जाएंगे, ओके, अगर हम कोई मैन्युफैक्चरर के पास जाएंगे या हम सोचेंगे कि यार एक नया कैमरा खरीदना है और कोई स्टोर में जाएंगे, दुकानदार में जाएंगे, तो हमारे माइंड में तीन चीज़ तो हमेशा रहता है कि क्या आज होने से हमारा कैमरा बेहतरीन होगा, क्या हो सकता है सर, सब सोच रहे हैं, बहुत क्वेश्चन पूछ रहे हैं बोल के, राइट। सी इसमें तीन चीजें होता है बेसिकली हम लोगों के लिए। फर्स्ट ऑफ ऑल सेंसर, ओके, सेंसर। सो विदाउट सेंसर आज के टाइम में इज देयर एनीथिंग पॉसिबल, नहीं है। हाँ, अगर आप वंस अगेन पुराना फिल्म वाली फोटोग्राफी करना चाहते हो, दैट इज ऑल्सो अवेलेबल राइट नाउ ऑल्सो, अभी भी मार्केट में मिलता है, एक्टाक्रोम का फिल्म, अभी भी कोनिका का फिल्म मिल रहा है, अभी भी आप कर सकते हो। बट नाउ डेज बीइंग सो टेक्निकल पर्सन, हम लोग सारे आजकल इतना टेक्निकल हो चुके हैं, विदाउट मोबाइल हम लोग सब सर्वाइव नहीं कर पाते हैं, तो फिल्म कहाँ से हम यूज कर पाएंगे आज के टाइम पे, बिकॉज एवरीथिंग इज ऑल टेक्निकल थिंग्स। सो सेंसर इज वन ऑफ द थिंग विच इज मोस्ट इम्पोर्टेंट इन द कैमरा। एंड ये जो वॉर है, ये जो वॉर है ये बढ़ता रहेगा। सो क्या वॉर है, सेंसर में हमको क्या मिलता है, मेगापिक्सल मिलता है, मिलता है। आज के टाइम में मेगापिक्सल का वॉर इतना तेजी से बढ़ रहा है, कितना मेगापिक्सल है अभी मार्केट में अवेलेबल, कोई ऊपर सोच रहा है, दूसरे से बात कर रहा है, जो है बताइए कितना मेगापिक्सल मार्केट में अवेलेबल है, और 60 कौन से कैमरे में मोबाइल में, ओके ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं। एनीवे करेक्ट आंसर मेगापिक्सल का मैंने पूछा, मोबाइल में है, बट फिल्म डीएसएलआर कैमरे के हिसाब से देखेंगे। सो नाउडेज मार्केट में अगर कंज्यूमर सेगमेंट में हम देखेंगे, सो 50 मेगापिक्सल, नाउ सोनी हैज लॉन्च 61 मेगापिक्सल, ओके 7R Mark IV, मैं आगे बताऊंगा। एंड अगर आप प्रोफेशनल मीडियम फॉर्मेट कैमरे में देखेंगे तो अप टू 200 मेगापिक्सल इज अवेलेबल इन द मार्केट, व्हिच इज फेज 1, ओके। सो फेज 1 कैमरे में आप देखेंगे सो उसमें 200 मेगापिक्सल अवेलेबल है, बट वो मीडियम फॉर्मेट कैमरा है। अगर हम 35mm कंज्यूमर सेगमेंट कैमरा फुल फ्रेम में देखा जाएगा, सो 50 मेगापिक्सल अवेलेबल था, सोनी रिसेंटली लॉन्च 61 मेगापिक्सल व्हिच इज 7R III। सो मेगापिक्सल वॉर इज ग्रोइंग धीरे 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 धीरे, आपको लगेगा कि और 6 महीने के अंदर सर 100 मेगापिक्सल लॉन्च हो जाएगा मार्केट में 35mm फॉर्मेट में। सो मेगापिक्सल को कोई कंट्रोल नहीं कर सकता, बिकॉज दे आर नोज दैट कि दिस वॉर विल फाइटिंग अगेंस्ट देयर कैमरा ओनली। हम लोग अभी अभी हमारे पास एक कैमरा है जो 42 मेगापिक्सल है 7R III, बट हमने क्यों 7R IV छोड़ा, बिकॉज 7R IV छोड़ के हमने हमारा ही कैमरे को किल किया, राइट, 7N III को किल, 7R III को हमने किल किया। बट दे नोज दैट कि तो मार्केट बढ़ेगा, और तो मार्केट बढ़ने से क्या होगा कि उनको खाली कैमरे का साथ नहीं, उसके साथ साथ बाकी जो उसके इकोसिस्टम है वो भी चेंज होगा। सो दे वांट टू चेंज द इकोसिस्टम, ऑलराइट। सो इकोसिस्टम अंडरस्टैंड, आपको किसको समझ में आ रहा है इकोसिस्टम क्या है, एनीवन, व्हाट इज इकोसिस्टम इन कैमरा डिविजन, मतलब कैमरा पार्टिकुलरली कैमरा मैन, करेक्ट, बताइए सर, आप बताइए तो सब सुनेंगे। कैमरा का लेंस आता है उसमें, उसमें उसका SD कार्ड आता है, उसमें उसका वगैरह जो भी एक्सेसरीज होता है पूरा एक्सेसरीज उसमें लग जाएगा, करेक्ट, ठीक है। सो कैमरा का कार्ड आता है, कैमरे का एक्सेसरीज आते हैं, कैमरे के लेंसेस आते हैं, इक्वल टू कैमरे का स्टोरेज डिवाइस भी आता है, कंप्यूटर के स्टोरेज डिवाइस भी आता है, कंप्यूटर के स्पीड भी आता है, कंप्यूटर के प्रोसेसर भी आता है, एवरीथिंग। आप खाली 42 मेगापिक्सल 100 मेगापिक्सल आप फोकस करके रखोगे कहाँ पे, करोगे क्या, कंप्यूटर में ही डालना है, प्रोसेस होना चाहिए, स्पीड बढ़ना चाहिए। हम लोग कभी P4 में P4 यूज करते थे कैमरा, सॉरी P3 यूज करते थे एक जमाने में, P4 आया, फिर धीरे धीरे आज i7 यूज कर रहे हैं, i7 में भी octa-core प्रोसेसर, धीरे धीरे प्रोसेसर भी बढ़ रहा है, स्पीड भी बढ़ रहा है, कंप्यूटर भी बढ़ रहा है, क्यों बढ़ रहा है, बिकॉज ऑफ सपोर्ट ऑल द थिंग्स, ऑल द थिंग्स। सो दिस इज ऑल इकोसिस्टम, इकोसिस्टम इन द सेंस क्या होता है कि नॉट ओनली कैमरा, कैमरा के साथ साथ
उसके लेंसेज की क्वालिटी, उसके लेंसेज के सपोर्टिंग मतलब कितना सपोर्ट कर पाएगा, आपका मेमोरी चिप सपोर्ट करेगा नहीं। पहले हम जमाने में क्या, हम लोग 512 GB का मेमोरी कार्ड में भी काफ़ी फोटो शूट करके आते थे, आज के टाइम पे 512 एक फोटो भी नहीं शूट कर सकता एक फोटो। राइट, आज के टाइम पे 128 मिनिमम हो चुका है कैमरेज में, वो 64 तो मिनिमम हो गए हैं, 64 के बिना तो कैमरा ऑन भी नहीं हो रहा है। ऑलराइट, तो कैमरा कंपनी 64 फ्री में दे रहे हैं। सो ये भी सिस्टम बढ़ रहा है, आगे आगे मैन्युफैक्चरर और बढ़ाते जाएंगे। सो द मेन पॉइंट इज सेंसर। तो सेंसर क्या करता है कि जैसे हमने बताया लाइट, सेंसर डजंट अंडरस्टैंड एनीथिंग अपार्ट फ्रॉम द लाइट। अगर वो खाली लाइट को समझता है, जैसे कि यहाँ पे ये बैठे हुए हैं कि ये आदमी है, वो मेल है फीमेल है, वो वहाँ पे टाइगर है, उसको कुछ समझ में नहीं आता है कि यहाँ पे फैन चल रहा है वहाँ पे। द सेंसर इज अंडरस्टैंड ओनली लाइट, यहाँ से लाइट आ रहा है मतलब व्हाइट लाइट है ना उसके लिए। ओके, एक लाइट का सोर्स आ रहा है, यहाँ से एक लाइट का सोर्स आ रहा है। सो ऑल द सोर्सेस वो क्या करता है, सेंसर में लेके उसको एक डिजिटल डेटा, सॉरी एनालॉग डेटा बनाता है, एक एनालॉग डेटा बना के वो स्टोर करता है। और वो कितने मेगापिक्सल है, मेगापिक्सल का मतलब ये है मिलियन ऑफ पिक्सल इन, कोई बोल रहा था मिलियन पिक्सल, ओके मिलियन ऑफ पिक्सल। तो अगर 24 मेगापिक्सल बोलते हैं तो 24 ब्रैकेट के अंदर मिलियन ऑफ पिक्सल्स वो रेट फिक्स करता है। तो सेंसर इज इंपॉर्टेंट, राइट और रॉन्ग? सेंसर के लिए क्या क्या होता है प्रॉब्लम्स, क्या क्या प्रॉब्लम आ सकता है? कोई कुछ बोल नहीं रहा है, आई थिंक किसी को इंटरेक्ट करने की मन नहीं है। ऑलराइट, ठीक है, चलो मैं ही बोल देता हूँ फटाफट। नेक्स्ट इज प्रोसेसर। ऑलराइट, सो प्रोसेसर इज वंस अगेन दैट मच इम्पोर्टेंट। अगर प्रोसेसर उतना स्पीड नहीं होगा तो सेंसर परफॉर्म उतना कर नहीं पाएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल प्रोसेसर से हमको क्या क्या मिलता है, फर्स्ट ऑफ ऑल स्पीड, FPS बोल के हमने सुना होगा कितने FPS फोटो खींचता है, ठीक है। दूसरा चीज होता है कि कलर कॉन्ट्रास्ट, ISO का परफॉर्मेंस, ऑल रिलेटेड टू प्रोसेसर। हम लोग सोचते हैं हमेशा कि यार सेंसर खराब है, सेंसर प्रॉब्लम कर रहा है, नॉइज दे रहा है। इट्स नॉट सेंसर, इट्स प्रोसेसर। अगर प्रोसेसर वीक होगा तो वो प्रोसेस नहीं कर पाएगा। प्रोसेसर को इंजीनियर की लैंग्वेज में बोलते हैं AD कन्वर्टर, एनालॉग डेटा को डिजिटल डेटा में कन्वर्ट करना। और जब वो कन्वर्ट करता है तो क्या करता है कि वो नॉइज लेवल कितना होना चाहिए, कलर कितना होना चाहिए, कॉन्ट्रास्ट कितना होना चाहिए, डायनेमिक रेंज कितना होना चाहिए, वो उसी हिसाब से प्रोसेस करता है। और उसके स्पीड पे, क्योंकि प्रोसेस तो कर रहा है उसके साथ साथ वो स्पीड भी प्रोसेस कर रहा है, इतना स्पीड में, क्योंकि हम जब शूट करते हैं तो एक फ्रेम शूट कर रहे हैं तो कितना शूट होता है 1 सेकेंड में, कितना शूट, आपने कैमरा सुना होगा एक कैमरा जो शूट करे 10 पर सेकेंड सुना है उन्होंने। और एक कैमरा मेरे पास यहाँ पे है, इसका नाम है A9 कैमरा है, आप टेस्ट करना। ये 20 फ्रेम पर सेकेंड रॉ शूट करता है, ओके, वो भी फुल फ्लैश फुल स्पीड पे, मतलब ये अप टू 700 शॉट कंटिन्यू शूट करेगा। और कंटिन्यू शूट करेगा इन द सेंस आपका ये शूट करेगा, जैसे आप शूट कर रहे हो तो 20 फ्रेम पर सेकेंड के हिसाब से ओवरलैपिंग बाय 700 शॉट, उसके बाद ही ये बंद होगा, उससे पहले बंद ही नहीं होगा, आप कंटिन्यू शूट करते जाओगे। अदरवाइज क्या करता है कि नॉर्मली जो DSLR कैमरा होता है, ओके 8 शॉट अगर उसमें है तो पहले स्पीड में खड़ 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 फिर रोकोगे थोड़ी देर में खड़ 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 खड़, बट ये ऐसा नहीं शूट करेगा। आप इसको पकड़ के क्लिक कीजिए, क्लिक करता ही रहेगा, आवाज आ रहा है, सुनाई दे रहा है? टेक्नोलॉजी बिकॉज ऑफ प्रोसेसर, इसका प्रोसेसर इतना फास्ट है। मैं आपको एक वीडियो दिखाता हूँ इसके रिलेटेड में। The best sensor 100 megapixel, the best processor जो कि 300 frame per second भी shoot कर सकता है,
बट मैं आपको यही कैमरा दूंगा विदाउट लेंस. इज दैट पॉसिबल टू शूट? नो राइट. तो दिस इज द आई. ओके दिस इज द आई. बिकॉज ऑफ द आई हम लोग क्या करते हैं, जो लाइट है उस लाइट को हम सेंसर में रिसीव करते हैं. सो लेंस इज इक्वली इम्पोर्टेंट. इक्वली इम्पोर्टेंट राइट. सो वट इज नॉर्मल लेंस? हम लोग नॉर्मल लेंस बोलते हैं. नॉर्मल लेंस किसको बोलते हैं? नॉर्मल लेंस किसको बोलते हैं? अरे कम ऑन यार, 50 एमएम क्यों बोलते हैं? 50 एमएम को मॉडिफाइड वे में डजंट मैटर. 50 एमएम फोकल लेंथ फिक्स है इसके लिए नहीं है. एक्चुअली 50 एमएम एक नॉर्मल लेंस इसलिए बोला जाता है बिकॉज जब हम आई कांच से फोटो शूट करते हैं, जो आई कांच से हम अगर कैमरा हटा दें और एक साथ से जो हम एंगल देखेंगे दैट इज 47 डिग्री एंगल एंड 46 डिग्री का जो एंगल है इसको जब हम एमएम में कन्वर्ट करते हैं इट विल बी इक्विवेलेंट टू 50 एमएम राइट. सो बिकॉज ऑफ दिस 50 एमएम वी कॉल इट नॉर्मल लेंस बिकॉज ऑफ वन आई. सो इट्स 50 एमएम. 50 एमएम से नीचे जो हो गया दैट इज कॉल्ड वाइड एंगल. ऊपर जो हो गया उसको बोलते हैं क्या? टेली राइट. सो लेंसेज has a lot of variation. We always get confused कि मैं कौन सा लेंस लें. Which lens? बॉडी चलो हमने मेगापिक्सल के हिसाब से सोच में ले लिया कि आइदर किसी ने बोला कि यार ये 24 मेगापिक्सल हमारे काम के लिए सही है, किसी ने बोला कि ये 42 मेरे काम के लिए सही है, किसी ने बोला 50 सही है. बट लेंस ऑलवेज गेट कन्फ्यूज. हम लोग ऑलवेज लेंस में कन्फ्यूजन ये रहता है कि कौन सा लेंस ले और कौन सा लेंस मेरे काम के लिए बेहतरीन रहेगा. तो 50 mm जैसे मैंने बोला नॉर्मल, उससे नीचे वाइड, उससे ऊपर टेली. नाउ कंफ्यूजन ये है कि लेंस में थाउजेंड ऑफ वेरिएशंस हैं. एक तो 50 mm हो गया ब्लॉक, उसके नीचे वाला वाइड पे हम लोग खाली ब्लॉक देखेंगे तो कितना 35 mm, 24 mm, 16 mm राइट, 8 mm, 10 mm ब्लॉक लेंस में चला गया. 50 mm ब्लॉक अबव में जाएंगे तो क्या होगा? 85 mm, 100 mm, 120, 101 कितना 400, 500, 600 जहाँ जाना है जहाँ चले जाओ. डिपेंड अपन द जॉनर. अगर आप वाइल्ड लाइफ कर रहे हो तो आप कर सकते हो. बट उसके ऊपर भी और कंफ्यूजन है. क्या कंफ्यूजन आता है? लेंसेस के क्वालिटी. पहले तो हमने फोकल लेंस को डिफाइन कर लिया कि भाई मैं एक वेडिंग फोटोग्राफर हूँ, उससे सबसे ज्यादा मुझे क्या जरूरत होगा, कौन सा लेंस की जरूरत होती है वेडिंग फोटोग्राफर को? कौन सा प्रिफर करते हैं? 70 to 100
2.8 हो या F4 हो, depend upon the pocket size. Fourth lens हम आते हैं always 1635 के लिए. Because मेरा mid range हो गया 24-70, जो ideally मैं सारा photo उसी में shoot करूँगा. कोई भी face को अगर मैं 16-35 में shoot करूँगा तो क्या होगा? Distortion. Right? Distortion आएगा. अभी मैं पास जाके shoot करूँगा, distance से shoot करूँगा. तो 16-35 में पास जाके शूट नहीं कर सकता, राइट? थोड़ा डिस्टेंस से शूट करूंगा कवरेज के लिए तो डिस्टॉर्शन आएगा, इसलिए 16-35 पहले प्रेफरेंस नहीं देते. 24 इज द आइडियल लेंस ऑलवेज. क्या होता है कि वो वीडियो में भी या फोटो में भी दोनों में पहले ही अच्छा काम करता है, विदाउट डिस्टॉर्शन, विदाउट एनी फ्रिंज, विदाउट एनी क्वालिटी लॉस. 24-70 इज आइडियल होता है. देन हम लोग क्या सोचते हैं, पीछे फोकस आउट करना है, क्रिएटिव फोटोग्राफी करते हैं, राइट? क्योंकि फर्स्ट तो हमारे पास एक लेंस आ गया 24-70, देन वी आर इस साइड पे दो क्लिक करिए, इसका ये लेंस का पार्ट खत्म करके, राइट? सो सॉरी लेंस, सॉरी कहां था मैं, 85 mm is the ideal for portrait lens. Alright, any kind of portrait, any kind of creative shot if you want to shoot, 85 ideally best होता है, या 135 ideally best होता है. But 135 क्या होता है, कभी-कभी budget में नहीं मिलता है, इसके लिए हम लोग 85 में संतुष्ट हो जाते हैं. Correct? And वो lens क्या है, दोनों के लिए perfect काम करता है. क्यों? 85 में आप फुल फ्रेम में लगाओगे 85 का आपका फोकल लेंथ मिलेगा, बट आप उसको APS-C में लगाओगे तो क्या होगा, 1.5 में 130 के करीब आपको फोकल लेंथ मिलेगा, 130 का फोकल लेंथ आपको मिलेगा. तो 135 इज, जैसे मैं बोला पहले 135 भी प्रीफर करते हैं लोग, बट बजट नहीं होता है. बट अगर आप APS-C में वो 85 को लगाते हैं तो 135 बन जाता है. तो 135 बन जाने के कारण क्या होता है कि जो आपका पोर्ट्रेट्स होते हैं वो बेहतरीन पोर्ट्रेट्स बनते हैं, विदाउट एनी डिस्टॉर्शन, विदाउट एनी compromising the quality. Alright, the third lens is होता है 70-200. 70-300 क्या होता है कि हर photographer का एक dream होता है. Am I right? हर photographer का एक dream होता है कि मेरे पास 70-200 होना चाहिए. क्यों? Because of once again multi-use. Portraits भी आप shoot कर सकते हो, family shots भी ले सकते हो, plus tight close-up shots भी ले सकते हो. Okay, mug shot बोलते हैं जिसको. गले से नीचे या आप चेस्ट के पास से जो आप बॉक्स शॉट बनाते हैं वो शॉट भी ले सकते हो, क्रिएटिव शॉट ले सकते हो. 70-200 एंड लास्ट में कब आता है, जहाँ तक होता है 1635. एक्सेप्शनल कुछ यूज करते हैं, कुछ यूज नहीं करते हैं. इफ आई एम ए ट्रेडिशनल फोटोग्राफर देन आई एम यूजिंग दैट, इफ आई एम ए क्रिएटिव फोटोग्राफर देन आई एम यूजिंग दैट 16-35. ओके, और 16-35 के बदले आप 12-24 भी ले सकते हो, क्योंकि 12-24 भी आपका काम सॉल्व कर सकता है. बिकॉज 12 से 24, 24 से 70, 70 से 200 आपके पास तीनों रेंज हो गया, मीन्स 12 mm से लेके 200 mm तो पूरा कवरेज हो गया. 85 आपके लिए ब्लॉक लेंस या प्रॉपर ब्लॉक लेंस के हिसाब से आपको परफेक्ट कॉम्बिनेशन मिलेगा. दूसरा प्रश्न, अरे यार एक मिनट, हमारे द्वारा गुरुजन अच्छे तादरे प्रणाम जानाई एवं हमारा जरा भाई बहन उपस्थित तादरे के जानाई नमस्कार. एखनि আমাদের সঙ্গে উপস্থিত হয়েছেন দমদম থানার আইসি সুবীর বক্স সুবীর রা. উনি যখন যে কোনো সময় আমরা দেখেছি কোনো অনুষ্ঠানে আমাদের ফটো অন্তর্নিবাস হয়েছিল, উনি সাহায্য করেছেন. আগের বারও উনি আসতে পারেননি, আজকে এসে উনি উপস্থিত হয়েছেন, ওই জন্য আমরা ওনার কাছে কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন করছি এবং ওনাকে সব ধন্যবাদ দিচ্ছি. আমি আমাদের দমদম ফটোগ্রাফি ওয়ার্কার সোসাইটি থেকে আমাদের প্রেসিডেন্ট প্রদীপ মুখার্জি ডেকে নেব, ওনাকে সম্বর্ধনা দেওয়ার জন্য. আমি আমাদের সম্পাদক দেবব্রত গাঙ্গুলকে বলবো বিমন্ত দিয়ে ওনাকে সম্মান জানাবার জন্য. আমরা খুব খুশি আমাদের যে কোনো কোনো বিপদে কোনো অসুবিধায় আপদে বিপদে উনি সবসময় আমাদের সাহায্য করেন, এবং কোনো দিন যদি কোনো প্রয়োজন খানার ঘায়ে ঘুরছি যখন তখন কিছু না কিছু হতে পারে, মানুষের জীবনে হয়ে থাকে, ওই জন্যে
আমার আশা করব ওনার কাছে সহযোগিতা পাবো, ওনাকে কিছু বলার জন্য অনুরোধ করছি। ওয়েলফেয়ার অ্যাসোসিয়েশনের পরিচালনায় আজকে এই ফটোগ্রাফি ওয়ার্কশপ, তো এটা একটা স্পেশাল সাবজেক্ট। আমার ফটোগ্রাফি সম্বন্ধে অত জ্ঞান নেই, কিন্তু আকর্ষণ আছে, তো উনি আমাকে আমন্ত্রণ জানিয়েছেন, আমি এই সুযোগটা মিস করিনি। আমি সময় বের করে এসেছি এখানে, যারা উপস্থিত আছেন আমার বয়োজ্যেষ্ঠ তাদেরকে আমি নমস্কার জানাই, এবং আমার বাকি সকলকে, আমার সমবয়সী ছোটদের আমার ভালোবাসা শ্রদ্ধা। আর বলার কিছু নেই, সাবজেক্ট সম্বন্ধে আমার জ্ঞান নেই খুব বেশি। আপনারা সবাই মনে হয় প্রফেশনাল, তো আর ফটোগ্রাফি নিয়ে যেখানে ওয়ার্কশপ হচ্ছে সেখানে এইটুকুই আমি বুঝি যে এখন আমাদের মানুষের দৈনন্দিন জীবনে ফটোগ্রাফির ভূমিকা আমাদের মনে হয় অজান্তেই একটা মুখ্য জায়গা করে নিয়েছে। আমরা সকাল থেকে ঘুম থেকে উঠেই আমরা নিউজ পেপার পড়া থেকে শুরু করে রাতে বেডরুমে যখন আমরা টিভি দেখি, মূলত আকর্ষণটা কিন্তু ছবির উপরেই থাকে। যত বেটার ফটোগ্রাফি, যত ভালো ছবি থাকে, তার দিকে মানুষের আকর্ষণটা বেশি থাকে। সেটা বিজ্ঞাপন বলুন বা খবর বলুন, ভালো ছবি সবসময় সবাইকে আকর্ষিত করে, এবং তার ফলে জিনিসটা প্রাণবন্ত হয়, জীবন্ত হয়, মানুষ তার দিকে আকর্ষিত হয়। সেটা বিজ্ঞাপন হোক বা সিনেমা হোক বা যে কোনো জিনিস হোক, যত নিখুঁত ফটোগ্রাফি আমরা যখন চ্যানেলও দেখি, যেসব চ্যানেলে খুব ভালো ফটোগ্রাফি থাকে আমরা তার দিকে আকর্ষিত হই। অ্যানিমেল প্ল্যানেট বলুন, ডিসকভারি বলুন, বা এখন সবাই HD ছবি দেখতে চায়, তো মূলত তার কোয়ালিটির উপরে। তো এখানে যে কোম্পানির ওয়ার্কশপ হচ্ছে এটাও ওয়ান অফ দ্য, আমি মনে করি, বেস্ট ইন দ্য ওয়ার্ল্ড। তো আপনারা সবাই প্রফেশনাল, নট অ্যামেচার, তো আপনারা ভালো করে জ্ঞান অর্জন করুন এবং আমাদের দমদমকে আরও আলোকিত করুন। এই বলে সকলকে আবার আমার শুভেচ্ছা জানাই, এবং আমার তরফ থেকে যদি কোনো রকম সাহায্যের প্রয়োজন হয় আমি নিজেকে ধন্য মনে করব। যদি আপনাদের সাবজেক্ট পুরো আলাদা, তো আমি আছি আপনাদের সাথে, সকলে মিলেই আমরা দমদমকে আরও এগিয়ে নিয়ে যাব। থ্যাংক ইউ। আর সকলকে আমি শারদীয়া প্রীতি শুভেচ্ছা অভিনন্দন জানাই, আপনাদের আগামী উৎসবের দিনগুলো খুব ভালো কাটবে, এই বলে আমি বিদায় নিচ্ছি। ধন্যবাদ। ধন্যবাদ সুবীর বাবুকে, আপনার সহযোগিতা, সহমর্মিতা, মূল্যবান বক্তব্য শুনলাম। আপনারা সবসময় দমদম আমাদের ফটোগ্রাফারদের পাশে থাকবেন, আমরা আপনাদের পাশে থাকব। ধন্যবাদ। আমরা আমরা মূল অনুষ্ঠানে চলে যাচ্ছি। ब्लॉक लेंस भी आते हैं।
वेरिएबल भी आते हैं, 2.8 भी आते हैं और सप्लाई करता है। सोनी के पास तीन टाइप कंपनी के लेंसेस हैं, एक तो जी सीरीज है जो सोनी का प्रीमियम सीरीज है, उससे थोड़ा अबव जो है जाइस सीरीज, सोनी जाइस का कोलाब्रेशन है। तो आपको जो जाइस का लेंसेज आप जानते हो मार्केट में, जाइस कंपनी मेकिंग ए गुड लेंसेज, तो सोनी का जाइस का, सो सोनी का जाइस के साथ कोलाब्रेशन है, तो जाइस सीरीज आता है जो F4 में सारे आते हैं। और सोनी का जो है जी मास्टर सीरीज, ये ऑरेंज कलर का लोगो है, दिस इज मास्टर सीरीज, 2.8 के सारे लेंसेज आपको मिलेंगे या अबव मिलेंगे। तो तीन सीरीज के सोनी ही लेंसेज सप्लाई करता है मार्केट में। एंड बेस्ट क्यों है जी मास्टर, सोनी का जी मास्टर सीरीज जो हम बोलते हैं, दिस इज द बेस्ट सीरीज इन, आज तक जितने भी लेंसेज बने हैं सबसे बेस्ट लेंस ये है मार्केट में, ओके। एंड ये लेंसेज आपको अप टू 100 मेगापिक्सल तक सपोर्ट करता है, समझे मेरा बात, अप टू 100 मेगापिक्सल। जैसे हमने बोला द वॉर इज बिगिन, द मेगापिक्सल वॉर इज बिगिन, तो कंपनी नोज दैट ये आगे 100 मेगापिक्सल वेरी सून आ जाएगा मार्केट में, एंड सो कंपनी ऑलरेडी डिजाइन देयर लेंसेज टू स्टिल सपोर्ट 100 मेगापिक्सल, मतलब ये आपको अप टू 100 मेगापिक्सल तक सारे मेगापिक्सल सपोर्ट करेंगे। इसी के लिए ये लेंसेज की क्वालिटीज बेटर है, उसका रिजल्ट भी बहुत बेहतरीन है। आपको मैं एक फोटो दिखाऊंगा इसका आउटपुट क्या है, एक फोटा लाइट के साथ नॉर्मली शूट किया हुआ है, बिकॉज हम अभी यहाँ पे थोड़ा अलग कलर दिख रहा है, वहाँ पे थोड़ा अलग कलर दिख रहा है, लैपटॉप में अलग, बिकॉज ऑफ टीवी, राइट। बट अगर आप इसका रेजोल्यूशन चेक करेंगे, दिस इज शॉट इन 2470 जी मास्टर 2.8 विथ 7R3, दिस इज अ डिटलिंग, ओके। तो ये नॉर्मल फोटो लाइट पे शूट किया हुआ है, आप इसका डिटेल दे सकते हैं, इवन इतना जूम करने के बाद नॉर्मली अगर मैं इसको छोटा कर दूंगा तो ये ओवरऑल पिक्चर इज, ओवरऑल पिक्चर क्या है 42 मेगापिक्सल का है, बट जब मैं जूम करता हूँ तो दिस मच एरिया इज कितना होगा, इतना एरिया अगर मैं जूम करता हूँ तो कितना होगा, एक 42 मेगापिक्सल का अगर इतना एरिया में जूम कर रहा हूँ, इट विल बी मोर और लेस 3-4 मेगापिक्सल 5 मेगापिक्सल, राइट। एंड 5 मेगापिक्सल यू कैन सी लेसेस, इतना डिटेल्स है बिकॉज ऑफ दिस लेंस। ये तो एक नॉर्मल ऑर्डिनरी लाइट के साथ था, चलो मैं इसका क्या किया, एक टेस्ट ऐसा भी किया हूँ जो विदाउट, मतलब स्ट्रीट लाइट पे लेंस जब पहली बार आया था मार्केट में 3 साल पहले 2 साल पहले ऑलमोस्ट 3 साल पहले, तो फिर फर्स्ट लंच मेरे पास आया था और मैं कभी इसको लेके निकला था कहाँ पे कि बनारस पे, तो ये बनारस का शॉट है, ये तो बहुत पॉपुलर बाबा है, सबने देखा होगा इसको, ओके। तो यहाँ पे मैंने टेस्ट किया, यू कैन सी द बुकेस, जो सर्कल है सारे सर्कल बुके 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 क्रिएट हो रहा है, तो लेंस इज मेड फॉर बुके, एंड इसका रिजल्ट है आप देखिए इसको नॉर्मल जूम करेंगे, तो क्वालिटी सुपर्ब, जैसे कि यहाँ पे ये बैठे हैं, ये और छोटा है, ऑलराइट, ये और अभी मैं खाली आंखें जूम करता हूँ देखना, आप 55 इंच के टीवी पे भी देख रहे हैं एंड यू विल गेट द डिटेल्स। सो दिस इज एक्चुअली द पावर ऑफ दिस जी मास्टर लेंस जो आपको सपोर्ट करता है। अगर आप कल को सपोज मान लो ये 61 मेगापिक्सल जो लॉन्च हो रहा है 7R3 7R4, तो इसके साथ ये कैसे सपोर्ट करेगा, ऑफ कोर्स ये सपोर्ट करेगा बिकॉज ये अप टू 100 मेगापिक्सल तक सपोर्ट करता है। और अभी हम लोग कंफ्यूज ये होते हैं कि सोनी के लेंसेज हैं, जी मास्टर सीरीज के लेंसेज है, इट सपोज टू बहुत महंगे होंगे, राइट, किसी के सोच है बहुत महंगे होंगे, कौन बोला, हाँ कौन बोला, हाँ दिखाइए, महंगे महंगे कौन कौन बोले कि महंगे हैं लेंसेस, तो मैं बस ये क्लियर करना चाहता हूँ, बहुत महंगे जो बोल रहे हैं, ठीक है, तो क्यों सोच रहे हैं महंगे हैं बोल के, आपने किसी से कंपेयर किया था,
कंपेयर किया था, किसी ने कंपेयर किया था? लेट मी क्लियर, ये आपका पूरा क्लियर कर देगा माइंड में एक्चुअली महंगे क्यों होते हैं और हम महंगा हैं या सस्ते हैं, आपको सस्ते में दे रहे हैं तो आपका क्लियर हो जाएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग जब कंपेयर करते हैं, हम कंपेयर किससे करते हैं, किससे कंपेयर किए सर? थर्ड पार्टी, राइट? ऑफ कोर्स थर्ड पार्टी के लिए महंगे हो गए बिकॉज दिस इज नेटिव लेंस, राइट? कंपनी इज मैन्युफैक्चरिंग देयर ओन लेंसेस टू सपोर्ट देयर ओन बॉडी, राइट? थर्ड पार्टी कंपनी क्या करते हैं, वो उसके साथ एडजस्टमेंट करके बनाते हैं, ठीक है? अगर आप सपोज मान लो कि मार्केट में हम चश्मा पहनते हैं, राइट? कुछ चश्मे जाइस के भी आते हैं, ट्राइजल के भी आते हैं, कुछ रेगुलर भी आते हैं। रेबन खरीदते हैं मार्केट में, 100 रुपए का रेबन भी आता है, 2000, 3000, 5000 रेबन भी आता है, तो आर इक्वल, इक्वल है नहीं है? सो थर्ड पार्टी अपार्ट, क्योंकि थर्ड पार्टी डिजाइन अपने हिसाब से करते हैं बिकॉज वो आपको सस्ते में दें, और सस्ते में देने के लिए वो क्या करते हैं, उसमें कोटिंग नहीं रहते हैं, लेंस में कितने ग्रुप्स हैं, ग्रुप की कमी होती है, एपर्चर ब्लेड की कमी होती है, कितना एपर्चर ब्लेड, आपको जो बोल रहे हैं सस्ता है, कितना एपर्चर का ब्लेड होता है, एपर्चर ब्लेड होता है मालूम है? हाँ हाँ, राइट, मालूम है, लेकिन आप जिस तरीके से पूछ रहे हैं कितना एपर्चर ब्लेड होता है वो जांच के नहीं दिखा, जरूरत जानना चाहिए। अगर कोई भी कैमरे के लेंस में अगर 11 ब्लेड का एपर्चर है तो बूके जो मैं बोल रहा था ना, पीछे जो सर्कल क्रिएट हो रहा था गोल गोल, इट विल बी सर्कुलर, अगर वो 9 है तो वो थोड़ा सा हेक्सागन हो जाएगा, टूट जाएगा, 7 है तो आने की ही मुश्किल है, तो आप जितना भी ट्राई करोगे, कोई लोग बोलते हैं सर आपके लेंस में आप फोटो खींचते हो तो इतना मस्त सर्कुलर आ रहा है, पीछे बूके आउट हो रहा है, फोकस आउट हो रहा है, और मेरे लेंस में नहीं हो रहा है, मेरे कैमरे में नहीं हो रहा है, बिकॉज ऑफ 7 ब्लेड, 9 ब्लेड एंड 11 ब्लेड, वी ऑलवेज इसको हम इग्नोर कर लेते हैं, हम बोलते हैं ये लेंस है, अरे अच्छा है, दोस्त ने बोला ये लेंस ले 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 ले, बट हम लोग उस चीज़ों को नहीं देखते, बिकॉज प्राइस यहीं से बढ़ते हैं, कोटिंग्स प्राइस बढ़ाता है। एंड फॉर योर इंफॉर्मेशन थर्ड पार्टी लेंसेज आर ओके, गुड, आई एम नॉट सेइंग एनीथिंग, बट उसका मतलब कितना दिन तक आप उसको यूज कर पाओगे, दैट इज द क्वेश्चन, वो आप अपने आप को पूछना, जो यूज किया है वो जानता है कि थर्ड पार्टी लेंसेज आप यूज करोगे हार्डली 6 मंथ 8 मंथ फिर सॉफ्टनेस आ जाता है, क्वालिटी लूज होता है, सॉफ्टनेस आता है, आप बोलते हो यार मैंने इतना एपर्चर में शूट किया, कॉन्ट्रास्ट नहीं पकड़ रहा है, मेरा कल कैमरे में गलती है, कैमरे में गलती नहीं है भाई, लेंस में गलती हो रहा है, बिकॉज ऑफ आई एम नॉट ऑफेंडिंग एनी कंपनी, बॉडी नहीं बनाते, ओके, जैसे कि कैमरन बोले, सिग्मा बोले, टोकिना बोले, बहुत सारे हैं, सैमसंग है, बहुत सारी कंपनीज हैं, ये पहले पहले आपको बहुत अच्छा रिजल्ट देगा, बट आफ्टर ए पीरियड जब लाइट के साथ उसका अट्रैक्ट होगा, अट्रैक्शन बढ़ेगा, आप रेगुलर उसको एक्सपोज करोगे, जितना लाइट उसको हीट करेगा, क्योंकि लाइट तो आपको लेंस के थ्रू से ही लेना है, राइट, उसके ऊपर जितना हीट करेगा लाइट, उसका जो फिनिशिंग है, जो ग्लास है, जो वो धीरे धीरे हार्ड होता जाएगा, जैसे हार्ड होगा लाइट क्या करेगा, वो हार्डनेस उसको ब्लॉक करेगा और आपके कैमरे को वो सॉफ्ट कर देगा, हार्ड लाइट को, ये हार्ड हो गया लाइट क्या होगा, प्यूरीफाई नहीं होकर आपके सेंसर में नहीं जाएगा, तो क्या होगा, आपका सॉफ्टनेस बढ़ेगा। और अभी आते हैं, जैसे आपने बोला कैनन का, कोई बोला निकॉन का, राइट, फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग कैनन और निकॉन के साथ जो हम उसको कंपेयर करते हैं, कोई कंपेयर किया है कैनन के निकॉन के साथ, किसने किया है, रियल कंपेरिजन आपने किया है, क्या बात है सर, कौन से लेंस के साथ किया है, 24-105 निकॉन के पास, ठीक है, और मैं क्लियर कर देता हूँ, कोई प्रॉब्लम आई एम ओके, सी फर्स्ट ऑफ ऑल हम क्या सेल कर रहे हैं, मिरर लेंस, ट्राई टू अंडरस्टैंड, वी आर इनटू मिरर लेस, कैमरा लेंस किसके लिए है, मिरर लेस, हम मिरर वाले के साथ कैसे कंपेयर करेंगे, चौबीस एक सौ पांच बना ही नहीं है उनके पास, पहली बात मिरर के लिए है, सही बात है, फर्स्ट ऑफ ऑल मिररलेस का बेनिफिट कब है, पहले सोता आगे आगे बोलो, पहले सोता का मिररलेस
मैं पहले लेंस क्लियर कर रहा हूँ, मिरर लेंस के बेनिफिट में जाएंगे। फर्स्ट कंपैरिजन मिरर लेंस टू मिरर लेंस कंपेयर करो, ओके, मिरर के साथ नहीं। अगर मिरर लेंस के साथ आप कंपेयर करोगे तो अगर सोनी का 2470 2.8 लेंस 155,000 में आपको मिल रहा है तो निकॉन का कितने में मिल रहा है? पहले देखो 50 mm जो मैंने नॉर्मल बात कर रहे थे, नॉर्मल एम एम 50 mm का बोल रहे थे ना, 1.8 का हम बात कर रहे थे समझ। एक नॉर्मल एम एम अगर सोनी का मिरर लेस का कितना रेट है? 20,000 रुपये। मैं बोल रहा हूँ 20,000 रुपये, ठीक है 20,000। अगर आपको डिस्काउंट मिल गया, अगर वो 17-18 हज़ार रुपये में जो भी मिल रहा है इट्स ओके। एक 50 mm अगर सोनी मिरर लेस 20,000 रुपये में आपको दे रहा है तो उस जगह पे निकॉन का आपने चेक किया है कभी? 1.8 नहीं किया है? 50,000 माय सर, कहाँ हो आप? 50,000 हम 50 mm आपको 20,000 में दे रहे हैं, कौन दे रहे हैं आपको 50,000 रुपये में? आप ओके हो 50,000 में लेने को तो आई एम ओके, ले जाओ। वही जगह पे 2470 अगर हम बात करते हैं 2.8 का, ऑलराइट, तो सोनी का अगर 20.8 जी मास्टर 100 MP सीरीज का लेंस 155,000 में दे रहा है हम, तो निकॉन कितने में दे रहा है? 1,90,000 में, खाता खोल के देख लो। सो नॉट कंपेयरिंग, ऐसा नहीं है, हम जब कंपेयर करते हैं एक्चुअली आई एम नॉट अगेंस्ट एनी कंपनी, दे आर देइंग गिविंग। आपने बोला ना कि ये बहुत महंगा है, महंगा नहीं है लेंसेस, हाँ लेंसेस बिना कंपेरिजन में जब था तो महंगा था, आपको लगता था महंगा है, पर जब अभी मिररलेस के लेंसेज मार्केट में आ रहे हैं तो उसके साथ अगर आप कंपेयर करोगे तो ये बहुत सस्ते हैं। उसी जगह पे 2470 1,55,000 सोनी का, निकॉन का कितना? 1,90,000। कैनन का कितना है सर? कोई कैनन है जानता है? 2,14,000। तो सस्ता कौन हुआ, 1,55,000 या 2,14,000? 2M2 है ना वो वैल्यू, ये 2.8 है वो कैनन आर का 2 वैल्यू है। तो अगर 2,00,000 जो आप लोग कंपेयर कर रहे थे दैट कंपैरिजन इज नॉट एक्सेप्टेबल। आप वो कंपैरिजन जब मिरर के साथ करोगे तो सोनी का भी मिरर का अलग लेंसेज अवेलेबल है, वो भी आप उसको देखो, वो भी आपको वही जो 50 mm है वो 6,000 रुपये में आपको मिल रहा है सोनी का, पर वो मिरर के लिए होता है, वो मिरर के लिए। जब मिरर लेस हम बोल रहे हैं, मिरर लेस का हम लोग फाइट कर रहे हैं मार्केट में, और मिरर लेस आज के टाइम में न्यू जनरेशन है, आगे बढ़ रहा है, तो हम जब सोचेंगे तो मिरर लेस का लेंसेज आपको सोनी सबसे सस्ता दे रहा है, बिकॉज ये 4-5 साल का एक्सपेरिमेंटल है। 4 साल से सोनी लेंसेज के ऊपर पूरा रिसर्च करके, क्योंकि देखो प्राइस कम ज़्यादा कहाँ होता है, एक मैन्युफैक्चरर के हिसाब से, कंपनी पर्सन के हिसाब से प्राइस ज़्यादा कम कहाँ होता है? ज़्यादा कम यहाँ होता है, सबसे ज़्यादा पैसा आपको जो करना पड़ता है वो आप रिसर्च के लिए पैसा भरते हो, लेंस के लिए नहीं। अगर आप बोलोगे कि सर ये 1,50,000 रुपये में आप इसको 1,00,000 रुपये में क्यों नहीं बनाते, तो मैं बोलूँगा मैं बना दूंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट लेंस इतना बड़ा हो जाएगा आपको चलेगा? नहीं चलेगा। कॉम्पैक्टनेस, कॉम्पैक्ट भी होना चाहिए, सपोर्ट भी करना चाहिए। आप बोलोगे कि सर ये कैमरे में सारे फीचर होना चाहिए, मैं बोलूँगा हाँ बना दूंगा, बट प्राइस क्या होगा कि सर एक जो हम कैमरा दे रहे हैं 7-3 1,40,000 में ये हो जाएगा 8,00,000 रुपये, आप लोगे? नहीं लोगे। तो रिसर्च कहाँ लगता है? आपके पॉकेट साइज के लिए। कंपनी हमें रिसर्च ये करता है कि अच्छा से अच्छा चीज बट सस्ते में कैसे फिट करें, वही है आपकी आपके लिए चार्जेबल, वो आप पैसा भरते हो। तो इसके लिए जो 4-5 साल से सोनी मिररलेस में रिसर्च कर रहा है नाउ, उस टाइम में जो प्राइस दिया था इट विल बी मच बेटर राइट नाउ। आप लोगों को भी लगेगा कि जो सोनी के कैमरेज हैं ये आपको सस्ते में मिल रहे हैं, लेंसेस सस्ते में मिल रहे हैं, क्योंकि अदर ब्रांड में और महंगे हैं और ज़्यादा दे रहा है। ठीक है वो लोग कुछ गिफ्ट दे रहे हैं, ऑफर में दे रहे हैं, दैट इज डिफरेंट थिंग, बट आप रेगुलर कंपेयर करोगे एंड रिजल्ट कंपेयर भी करना, जब रिजल्ट कंपेयर तो 100 MP सीरीज तक जा रहा है। सो लेट मी कट डाउन अबाउट द लेंसेस हियर। तो लेंसेस का समझ में आया है ना? तो थिंग लेंसेस में और एक चीज होता है कि हर मैन्युफैक्चरर लेंसेस को
सीरीज वन सीरीज टू वॉल्यूम वन वॉल्यूम टू वॉल्यूम थ्री क्यों बनाता है To support the body. Sony has only one series of lenses. Okay, तो ये एक एक ही बार में 100 megapixel को बना दिया ताकि आपका कोई भी body आए उसके अंदर support कर जाएगा. But other brand में volume one, volume two क्यों बनाते हैं? Because जब हम 2012 में lens खरीदे थे, camera खरीदे थे, उस time में digitization था, तो तभी क्या market में चलता था? 16 megapixel ज़्यादा से ज़्यादा, 24 megapixel ज़्यादा से ज़्यादा चलता था, right? तो उस time में जो lenses बने थे उनका फ्यूचर लेंसेज 30 मेगापिक्सल का बना था ताकि सपोर्ट करे आगे. बट जब और बढ़ता गया करते हैं, अभी आज 50 मेगापिक्सल बन गया, तो उनको भी बाउंड हुआ कि भाई हमने तो उस लेंस लगाए थे, बॉडी भी लगाए थे, बट सर फोटो खींचता हूँ तो सॉफ्ट पिक्चर आता है, कॉन्ट्रास्ट नहीं आता है. क्यों नहीं आता है? बिकॉज बॉडी आपका आपने ले लिया 50 मेगापिक्सल, बट लेंस आपका 30 मेगापिक्सल तक ही सपोर्ट कर पा रहा है क्योंकि आपने पुराना लेंस लगाया है, लेटेस्ट लेंस नहीं लगाया है. तो क्या हुआ, कंपनी ने उसके वॉल्यूम टू निकाला, वो लेंसेज को उन्होंने बोला कि भाई अप टू 50 मेगापिक्सल तक सपोर्ट करेगा. बिकॉज कैलकुलेशन के हिसाब से ऑल इज अबाउट फिनिशिंग, एक ग्लास को जितना फिनिशिंग करेंगे उसके हिसाब से वो लाइट पास करेगा, उसके हिसाब से वो रेजोल्यूशन लेगा. ऑल अबाउट द वेव, कितना वेव क्रॉस कर रहा है, फिजिक्स है थोड़ा सा इसके अंदर. तो उन्होंने उस टाइम में उतना उसको फिनिशिंग नहीं दिया था, अभी इसको फिनिशिंग दिया है. सो माइक्रोन, कितना माइक्रोन का फिनिशिंग होता है उसके ऊपर वो मेगापिक्सल की रिजल्ट निकलती है. तो इसके लिए वो लोग वॉल्यूम टू वॉल्यूम थ्री निकाल रहे हैं ताकि आगे भी सपोर्ट करे. बट आप अगर कंपेयर करोगे वॉल्यूम टू वॉल्यूम थ्री, हम कंपेयर करते हैं कौन सा 70200 2.8 पुराना मॉडल जो 80,000-90,000 में मिलता था, बट वॉल्यूम थ्री को कंपेयर करो उसके साथ 1,70,000 रुपये, राइट? तो नथिंग चेंज, वो भी मिररलेस को फिर 2,00,000-3,00,000 के ऊपर ही जा रहा है. सो यही रहता है क्वेश्चन. ऐसे कुछ पिक्चर है ये भी उसी टाइप पिक्चर चलता है. Let's come to the body part very briefly. Okay. Before four, we have to complete the body. Then हम लोग थोड़ा सा फ्यूचर के बारे में प्रैक्टिकल शूट करेंगे. तो अभी being a photographer, हर फोटोग्राफर बोलते हैं कि यार हमको हर फैसिलिटी चाहिए एक बॉडी में. Is that possible? No. Being a manufacturer, ये possible नहीं है क्योंकि मुझे बॉडी में हर चीज तो नहीं हो पाएगा. अगर मैं कर दूंगा तो बहुत एक्सपेंसिव हो जाएगा, पॉसिबल नहीं हो पाएगा. सो सोनी का जो है बेसिकली रेजोल्यूशन सेंसिटिविटी एंड स्पीड. तो एक फोटोग्राफर को क्या चाहिए, आइदर स्पीड चाहिए जो वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफी करते हैं, एक्शन स्पोर्ट्स करते हैं, ठीक है, उनके लिए स्पीड का क्लैरिटी ज़्यादा है. सेंसिटिविटी जो लो लाइट में काम करते हैं, लो लाइट पे कोई काम करता है यहाँ पे? हर कोई करते हैं लो लाइट पे, ठीक है. सो एक कैमरा है जिसका नाम है सोनी 7S, दैट इज कॉल्ड सेंसिटिविटी. अनदर कैमरा है स्पीड, जो मैंने बताया आपको A9, ऑलराइट. सो सोनी ने क्या किया है, तीनों कैमरे को सेग्रीगेट कर दिया है. सोनी में कैमरा ढूंढने के लिए कोई मेहनत नहीं लगेगा आपको. अगर फुल फ्रेम ढूंढ रहे हो तो ऑल द कैमरा इज सेग्रीगेटेड. आर मतलब रेजोल्यूशन, सोनी के कैमरे में आर लिखा होगा, 7R2, 7R3, 7R4, जो भी है आर लिखा है, दैट इज ऑल रेजोल्यूशन कैमरा. तो आप स्टूडियो में बिलबोर्ड के लिए या नॉर्मली एडवर्टाइजिंग काम करना है सो आप आर सीरीज यूज कर सकते हो, इवन वेडिंग पे भी करना है तो आप कर सकते हो, राइट. एस इज सेंसिटिविटी. तो सोनी के पास जो कैमरा है दैट इज 7S एंड S2, सीरीज का नाम ही एस है, मतलब वो सेंसिटिविटी कैमरा है, लो लाइट परफॉर्मेंस करता है, इवन 4,09,600 ISO तक वो परफॉर्म कर सकता है. 4 लाख मतलब हम लोग कैंडल लाइट पे भी क्लियर वीडियो फोटो बना सकते हैं कैंडल लाइट पे, शॉर्ट पे. तो एक फोटो है मेरे पास, ऐसा पूरा पुराना फोटो है काफी पूरा सा. ये एक फोटो है, इट्स ये पुष्कर में मैंने लिया था. इट्स ऑलमोस्ट रात का 8 बजे का शॉट है, 12,800 ISO पे मैंने वही पिक्चर शूट किया है 7S पे. और पुष्कर कोई गया यहाँ पे? पुष्कर, एनीवन पुष्कर? बिंदु पुष्कर इज जो पुष्कर फेयर होता है, कैमल फेयर होता है,
तो वहाँ पे ऐसे भी लाइट नहीं होता क्योंकि डेजर्ट में होता है, लाइट नहीं होता, तो ये मैंने रात का शॉट किया है। आप इसका नॉइज लेवल देख सकते हो, बहुत ही कम है। वेरी नॉमिनल, ये 12,800 ISO पे शूट किया हुआ फोटो है। So, another camera is A9 because of speed. और ये तीनों अलग क्यों हुए? Because resolution, sensitivity and speed, ये तीनों कभी merge नहीं हो सकते। सारे तीनों के तीनों opposite हैं। अगर मैं resolution high कर दूंगा तो noise आएगा, तब पर sensitivity काम नहीं करेगा। Sensitivity में अगर high करूंगा तो resolution नहीं काम करेगा, क्योंकि जो sensitivity में 7S का बात कर रहा हूँ वो 12 megapixel का कैमरा है, only 12। आज के टाइम में भी वो 12 megapixel में ही चल रहा है और पॉपुलर बहुत है बिकॉज ऑफ लो लाइट काम करता है। स्पीड, रेजोल्यूशन हाई हो जाएगा तो स्पीड नहीं बढ़ेगा। ओके, तो ये अल्टरनेट कैमरे हैं तीनों के तीनों मॉडल। तो सोनी ने क्या किया, लोगों का डिमांड है कि सर कंपनीज को जैसे फीडबैक लेता है सोनी सबसे, फोटोग्राफर से मिलता है, तो दे हैव डिमांडेड दैट ये तीनों तो रेजोल्यूशन हो गया बट हमको एक बेसिक कैमरा चाहिए व्हिच हैज ऑल द फैसिलिटीज। एंड सोनी हैज लॉन्च अनदर कैमरा व्हिच इज 7.3। सो 7.3 सुना है, 7.3 काफी पॉपुलर है मार्केट में, राइट? किसी के पास होगा और आप देखोगे कि 7.3 जो अनदर कैमरा सोनी ने लॉन्च किया है, दैट इज इन तीनों का हाफ हाफ फैसिलिटी इसमें दिया हुआ है। स्पीड इसमें 20 FPS है, इसमें 10 FPS है। इसमें ISO 409,600 है, इसका ISO 2,00,000 ISO है। मेगापिक्सल 42 है, इसमें 24 मेगापिक्सल दिया है। तो उन्होंने क्या किया, तीनों को बैलेंस करके लॉन्च किया कैमरा, दैट इज कॉल्ड 7.3। एक साल हो गया है लॉन्च कैमरे को, बट इट्स वेरी पॉपुलर कैमरा, मार्केट में काफ़ी तहलका मचा रखा है ये कैमरे ने। राइट, अभी भी आप डिमांड करोगे कैमरे के लिए तो आपको मार्केट में इजीली नहीं मिलेगा बिकॉज काफ़ी डिमांड में रहता है ये 7.3 बिकॉज ऑफ ऑल काइंड ऑफ परफॉर्मेंस पे आप कर सकते हैं। 7.3 यहाँ पे है। So basic algorithm is ये सोनी के कैमरे, ठीक है? तो नॉर्मली आपको क्या होता है कि कैमरे का फीचर क्या क्या है, जैसे पूछ रहे थे क्या क्या फीचर है, फीचर में जाएंगे। उससे पहले मैं आपको थोड़ा सा इसका कॉस्मेटिक पार्ट बता देता हूँ, डिज़ाइन कैसे हुआ है क्या है। तो दिस इज R3 7.3 A9, आपको ऑल द कैमरा सिमिलर लगेंगे। ये आपका हो गया फुल फ्रेम सेंसर, मिररलेस बिकॉज इसमें कोई मिरर नहीं है, राइट? और आप इसको नॉर्मली सोनी के कोई भी लेंसेज में यूज कर सकते हो। सोनी का एक ही माउंट है, इस माउंट पे आप APS-C लगाओ, फुल फ्रेम लगाओ, डजन मीटर लग जाएगा। उसके जो साइड इफेक्ट है वो अलग अलग है, ठीक है? जैसे फुल फ्रेम पे आपने APS-C लगाया तो 1.5 क्रॉप फैक्टर होगा, करेक्ट? तो 1.5 क्रॉप फैक्टर के लिए क्या होगा, आपका 24 mm बिकम कितना हो जाएगा, 36 mm के करीब, राइट? बढ़ जाएगा, जैसे 16 mm 24 mm बन जाएगा, 18 mm 27 mm बन जाएगा। सो बट अनदर एल्गोरिथम इज लाइक, आपका नॉर्मली जैसे कंफ्यूजन होता है, हर कोई कैमरा यूज करता है, बताएगा कौन सा एपर्चर फिंगर, कौन सा होता है एपर्चर फिंगर? हम कौन है एपर्चर फिंगर, कौन सा है? करेक्ट। ओके, जिन्होंने थम बोला माइट कंफ्यूज है या उन्होंने कंफ्यूजर चेंज कर रखा होगा उनके हिसाब से, ठीक है? सो ये एपर्चर फिंगर होता है, एपर्चर रिंग का आपका जो एपर्चर है वो चेंज आप यहाँ से डायल से कर सकते हैं। यहाँ से थम से आप शटर स्पीड चेंज कर रहे हो और यहाँ से आप आई एसओ चेंज कर रहे हो, ये डायल पे तीनों डायल आपका ओपन है, तो आप कंफ्यूजन नहीं है कि भाई मैं कहाँ से चेंज करूँ। तो आप नॉर्मली टेस्ट करोगे तो पता चलेगा कि यहाँ से पचर चेंज हुआ ये डायल से, शटर चेंज हुआ और ये डायल से, यहाँ पे जो डायल है ये से ISO चेंज हुआ, जो मेनली नॉर्मली पब्लिक को लगता है। यहाँ पे स्पेशल डायल दिया है सोनी ने, दिस इज कॉल्ड एक्सपोजर कंपनसेशन। ओके, तो नॉर्मली क्या होता है कि हम लोग क्या करते हैं, एक्सपोजर कंपनसेशन हर कैमरे में होता है, प्लस माइनस दबाते हैं और घुमाते हैं, राइट? एक्सपोजर कंपनसेशन जो है प्लस माइनस दबा के हम लोग घुमाते हैं, में उन्होंने क्या किया, स्पेशल डायल दे दिया, जिससे क्या हो रहा है कि आप जब भी शूट कर रहे हो तो आप फटाफट से लाइट को चेंज कम ज्यादा कर सकते हो। मैं आपको बताता हूँ कैसे,
केबल लगा देता हूँ। C1, C2, C3, C4 तो मेरे C1 में क्या है, वाइट बैलेंस है, तो वाइट बैलेंस को मैं चेंज कर रहा हूँ। फोटो वाइट बैलेंस फिलहाल मैंने डाल रखा है, ऑलराइट, फोटो वाइट बैलेंस है। फिर क्या हुआ, एक्सपोजर कंपनसेशन, ये इंपॉर्टेंट डायल है। और हम क्यों बताते हैं हमेशा कि सपोज मान लो कि हम लोग खाली मैनुअल पे हमेशा पिक्चर नहीं शूट करते हैं, समटाइम हम लोग क्या ना एस पे शूट करते हैं, तो उसको बोलते हैं शटर प्रायोरिटी। समटाइम हम क्या करते हैं अपर्चर में शूट करते हैं, समटाइम हम प्रोग्राम में शूट करते हैं। सो क्या हो रहा है, शटर प्रायोरिटी जब आप शूट कर रहे हो तो आप कोई भी डायल चेंज करो ऑटोमेटिकली आपको, अगर सपोज मान लो थोड़ा सा अंडर शूट करना है, अभी थोड़ा लग रहा है ब्राइट, ओके, तो मुझे थोड़ा सा अंडर शूट करना है, तो अभी कैसे शूट करूँ मैं, सपोज मान लो ISO मैंने फोटो पे डाल दिया, अभी मैं चेंज कर रहा हूँ 350, 400, 200, जो भी चेंज कर रहा हूँ, इट नॉट चेंजिंग एनीथिंग। तो एक्सपोजर कंपनसेशन का जो डायल है, यहाँ से प्लस माइनस लिखा होगा, प्लस मतलब ओवर एक्सपोज, ओवर एक्सपोजर है, माइनस मतलब अंडर एक्सपोज। तो मैं ये डायल से खेल सकता हूँ, जैसे मैं शूट कर रहा हूँ यहाँ पे करना है, सपोज मान लो कि ये थोड़ा अंडर है, ओवर करना है, एक डायल में मैं ओवर करता हूँ, कितना करना है मैं यहाँ से एक डायल से कंट्रोल कर सकता हूँ पूरा, मुझे बाकी चीज़ों की चेंज करने की जरूरत नहीं क्योंकि मैंने फिक्स कर दी है। सपोज मान लो मैंने शटर प्रायोरिटी, शटर प्रायोरिटी कौन शूट करता है, कोई करता है, अपर्चर प्रायोरिटी कौन शूट करता है, करते हैं, क्यों करते हैं, कोई तो रीजन होगा, स्पीड के लिए, मतलब इतना झंझट नहीं पालना है मैनुअल पे, दोनों मिलाना है, जोड़ना है, इतना सब कुछ करेक्ट। तो हम लोग को पता है, एक्चुअली आप फोटोग्राफी के फोटोग्राफर हैं, तो आपको पता है हमको क्या शूट करना है बेसिकली। तो मुझे पोर्ट्रेट शूट करने के लिए मैं निकला हूँ, मेरा टीम मेंबर ने बोला कि भाई तू पोर्ट्रेट शूट करेगा, तो पोर्ट्रेट के लिए पहला प्रायोरिटी मेरे लिए क्या होगा, एपर्चर प्रायोरिटी, बिकॉज मैंने मेरा लेंस है, तो मेरे को पोर्ट्रेट शूट करने दिया है, तो मैं लेंस भी ऐसे ही चूज करूंगा, 85 दे करेक्ट, या 135 दो, 50mm दो, व्हाटएवर इट इज। तो मैंने क्या क्या ओपन कर दिए पूरे एपर्चर में, प्रायोरिटी में मैंने डाल दिया कैमरा को पूरा ओपन करके, शटर जो लेना है लेने देने दो, आई डोंट केयर, ठीक है, शटर जो लेना है लेने दो, मैं कुछ केयर नहीं करूंगा, मैं क्लिक करता जाऊंगा। सो उस टाइम में कभी ओवर होगा कभी अंडर होगा, आई कैन कंट्रोल कम्प्लीटली हुई दिस डाय, ऑलराइट, इसमें करूंगा। सो और एक चीज है इसके अंदर मेन्यू में, तो बाद में डिटेल में बताऊंगा, बट थॉट में बता रहा हूँ, जब मैं एपर्चर प्रायोरिटी में आ रहा हूँ तो इसके अंदर एक चीज़ है जो क्या हो रहा है, एपर्चर को भी मैं शटर स्पीड डिसाइड कर सकता हूँ, इतना शटर स्पीड के अंदर लॉक हो सकता है वहाँ पे, हाँ ये देखिए यहाँ पे लिखा है शटर मिनिमम SS, मतलब क्या है कि 8000 ISO, 8000 शटर स्पीड, 4000, 2000, 1000, तो ये भी मैं चूज कर सकता हूँ। अभी क्या करूँगा कि समझ मान लो मेरा एक शॉट है 1.4 मैंने ओपन करके रख दिया, ठीक है, एपर्चर प्रायोरिटी पे है, उसके बाद शटर ज़्यादा नहीं हो या लो ना हो, इसीलिए मैं क्या करूँगा 125 या 250 के अंदर लॉक कर दूंगा। अभी क्या करूँगा, जब भी मैं शूट करूँगा वो 250 से आगे जाएगा ही नहीं शटर, समझ में आया, 250 से आगे शटर जाएगा नहीं। क्या होगा कि आपने शटर को भी एक लॉक दे दिया, वो अपर लेवल यहाँ पे लॉक हो जा, एपर्चर तो मैंने ऐसे ही लॉक करके रखा हुआ है, 1.8 पे खोल रखा है पूरा कम्प्लीटली, फिर उसके बाद ISO क्या, ISO तो मैं चेंज कर सकता हूँ, बट ISO की जरूरत नहीं है, मैं उसके बाद पूरा इसका कैरी से करूँगा कंपनसेशन। देखो मेरा क्या है, क्या चेंज हो रहा है, जो भी चेंज हो रहा है ISO, बट मैं ISO ओपन करूँगा नहीं, ISO से आ रहा है, कंपनसेशन तो ISO का ही छेड़ता है ना, बट ISO तो मुझे छेड़ने नहीं है, डायरेक्ट नहीं छेड़ना है, इसको छेड़ना है, ISO अपने आप चेंज हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं, वही तो बोल रहा हूं, करेक्ट देखिए ये लग रहा है मुझे अच्छा, मैं इस पे क्लिक करूंगा। और एक चीज है इस कैमरे का बेनिफिट, लाइव व्यू, तो लाइव व्यू में क्या हो रहा है, अब जो देख रहे हैं जैसे देखो मैं ये ओवर देख रहा हूँ, और पिक्चर में क्लिक करूंगा तो ये पिक्चर क्या होगा, ओवर भी पिक्चर क्लिक करूंगा, राइट, और हमें लग रहा है कि ये पिक्चर अंडर दिख रहा है तो पिक्चर अंडर ही शूट करेगा, अगर लग रहा है कि यार ये परफेक्ट है, कितना ही लाइट होना चाहिए, तो
और बड़ा ओवर नहीं अंदर करना है तो वह पिक्चर उसी हिसाब से क्लिक करूंगा. सो वन क्लिक गोज डायरेक्टली टू द करेक्ट एक्सपोजर. एंड इससे बेनिफिट ये होगा कि कैमरे का जो शटर लाइफ होता है इट विल बी सेम. कैमरे का शटर लाइफ होता है राइट. सो कैमरे का जो शटर लाइफ होता है कितने होते हैं करेक्ट. हर कैमरे का अलग अलग होता है. अगर आप कोई भी नॉर्मल कैमरा लेते हैं APS-C कैमरा होता है उसका शटर लाइफ 1.5 लाख तक के अंदर होता है. कोई फुल फ्रेम लेते हैं नॉर्मल बजट के अंदर 2 लाख 2.5 लाख के बजट के अंदर तो 2 लाख से 1.5 लाख के अंदर होता है. ओके अगर आप हाई सुपर कैमरा ले रहे हो 3 लाख 3.5 लाख रुपये का 1DX Mark 4 ये 5D G5 है ऐसा तो उसमें क्या होगा शटर लाइफ आपका 3 लाख का होता है. पर सोनी आपको 5 लाख का शटर लाइफ दे रहा है. इवन आप 7N3 बेसिक कैमरा जो 1.5 लाख रुपये में ले रहे हो वो भी आपको 5 लाख शटर दे रहा है. और आपको A9 जो है 3.5 लाख रुपये का कैमरा वो 3,30,000 का कैमरा वो भी आपको 5 लाख का शटर दे रहा है. सो दैट इज बेनिफिट आपको कि 5 लाख का शटर लाइफ आपको मिल रहा है. वो भी आप मैकेनिकल शटर पे शूट करोगे तो डिजिटल शटर पे शूट करोगे तो वो इनफाइनाइट है. उस पर आपका कोई शटर कैलकुलेशन नहीं हो रहा है. वो उस पर सेंसर का कैलकुलेशन होता है. सेंसर का एक लाइफ होता है वो रोटेशन पे होता है. लाइफ होता है जैसे कि आवर के हिसाब से कितने आवर का होना चाहिए. तो इस पर जो सेंसर का लाइफ होगा जैसे वीडियो शूट करते हैं नॉर्मली उसमें तो खत्म नहीं होगा तो वो बोलेंगे ना तो कंटिन्यू शूट करना ही चाहिए खत्म ही नहीं होगा. पर उस वो वीडियो के हिसाब से वो माना जाता है. जब इसको आप इलेक्ट्रॉनिकल शटर पे डालते हो तो उसका एक लाइफ होता है और वो अराउंड आपका करीबन 200 से 300 घंटा 400 घंटा ऐसा कुछ नॉर्मली लाइफ होता है इलेक्ट्रॉनिक शॉट करेंगे तो. हो गया ये आपका एक्सपोजर कंपनसेशन बटन. सेंसर शटर यूनिट चेंज करना है दोनों ही चेंज हो वो मल्टी सेट है क्या. हाँ व्यू में डिफरेंस हो रहा है ठीक है. सो अनदर थिंग इज व्हाइट बैलेंस. व्हाइट बैलेंस भी आप लाइव देख सकते हो यहाँ पे जैसे मैंने सी बार पढ़ा पूरा आएगा तो ये डिस्प्ले नहीं आएगा वो कट जाएगा 60 डिस्प्ले लाइन हो जाएगा. हाँ वो तो आपको लाइन से देख सकते हो आप. हाँ 0-0 होगा तो फिर देखो हम लोग क्या करते हैं ना एक्सपोजर मिलाते हैं 0 को बुला के बट वो हमेशा रॉन्ग थ्योरी है. वो पहले बहुत पुराना थ्योरी था फिल्म के टाइम का क्योंकि फिल्म में उतना लैटिट्यूड था तो वो चल जाता था. क्योंकि फिल्म टाइम में हम लोग क्या किया है जब शूट करते थे तो बीइंग ए फोटोग्राफर हम नहीं जानते थे कि हमने सही शूट किया है या गलत शूट किया है. वो जो डेवलपर होता था ओके वो चालाक होता था. वो उसको पता है कि भाई ये थोड़ा अंडर शूट किया उसने ओवर कर दिया वो थोड़ा सा ओवर शूट किया उसको अंडर कर दिया वो कर देता था. हम लोग हमेशा सोचता था कि अच्छा शूट किया है बट हमारा गलती हम नहीं पकड़ पाते थे. बट आज के टाइम पे हमको दिख रहा है तो हम पकड़ पाते हैं. तो इसमें क्या होता है कि आपको अगर दिख रहा है तो ये ओवर दिख ही रहा है सामने तो आप उसको अंडर करना है. ओवर हो गया या अंडर कर दिया. रेंज आपके ऊपर है. रेंज आपके जैसे मैंने 250 पे लॉक कर रखा है मैं उसको और खोल दूंगा तो फिर और ओवर होगा. कितना माइनस तो 3 माइनस 3 और क्या लगता है इसमें क्वार्टर स्टॉप का डिफरेंस आएगा. क्वार्टर स्टॉप का क्योंकि ये बैकलाइन डिस्प्ले है. ये डिस्प्ले जो है ना बैकलाइन डिस्प्ले है तो क्या होगा कि आपके कैमरे और ये डिस्प्ले में क्वार्टर स्टॉप का लाइन का डिफरेंस आएगा. अगर आप देख रहे हो यहाँ पे ब्राइट दिख रहा है जब फोटो शूट करोगे और उसको डाउनलोड करके आपके लैपटॉप में देखोगे तो क्वार्टर स्टॉप का लाइट आगे पीछे होगा. वो हर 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 डिस्प्ले यूनिट में होता है वो क्योंकि हर डिस्प्ले अलग अलग होता है. हमने क्या होता है कि जैसे हम लोग वापस कंफ्यूज होते हैं कि सर व्हाइट बैलेंस क्या रखें. जैसे ये व्हाइट बैलेंस का है आप जो चेंज कर रहे हो आपको दिख रहा है. अगर आप आपके आंखों को बिलीव नहीं करोगे तो कैमरे को आप एक कैलकुलेशन लेके कैसे बिलीव कर सकते हो. आपने
जो शूट किया था एक जमाना था आप लोगों ने 5500 डे लाइट पता था हमको कि भाई 5200 × 5500 के अंदर जो भी आता है वो डे लाइट का केल्विन होता है, नीचे जाएगा तो ब्लू होगा, ऊपर जाएगा सॉरी ऊपर जाएगा तो ब्लू होगा, नीचे जाएगा तो येलो होगा, करेक्ट। वो केल्विन हमको याद था, पर आज के टाइम में क्या होता है कि 5200 और 5500 में केल्विन काफ़ी डिफरेंस आ रहा है, चेंजेस आ रहे हैं। तो इसके लिए क्या है ना, लाइव व्यू में अगर आपको दिख रहा है और आप ऊपर उसको बिलीव नहीं करोगे तो आप 5200 और 5500 एक कैलकुलेशन अंदाज से डाल के शूट करोगे, उसमें कैसे बिलीव होगा, नहीं बिलीव होता है। सो बेसिकली उसके लिए क्या है, आप हर डिस्प्ले डिफरेंट होता है, इसके डिस्प्ले में आपको अलग लगा, आप कंप्यूटर में डाउनलोड करोगे आपको अलग लगेगा। तो एक दिन में क्या हुआ, एक स्टोरी बता रहा हूँ। एक दिन हम लोग बेसिकली दीप्तिमान मुखर्जी को सब जानते हैं यहाँ पर, राइट, एवरीवन इज नो, कौन नहीं जानता दीप्तिमान मुखर्जी, वेडिंग फोटोग्राफर नहीं जानते होंगे, वाइल्ड लाइफ में इज वेरी फेमस, वेरी टॉप रैंक फोटोग्राफर, कोलकाता के हैं और इज लाइक नेशनल ज्योग्राफी, अवार्ड द नेशनल ज्योग्राफी। तो दीप्तिमान मुखर्जी के साथ में बैठा था, तो बोला वो एक्चुअली डाइविंग का ज़्यादा काम करते हैं, अंडर वाटर सी लायन का शूट करते हैं, एलिफेंट्स सी एलिफेंट्स का शूट करते हैं, तो उनका नाम आप सर्च करना गूगल में मिलेगा। तो उनको पूछा कि सर लोगों का बहुत क्वेश्चन है, बहुत प्रॉब्लम्स होता है वाइट बैलेंस को लेकर, कैसे सॉल्व होगा, राइट। हम लोग ऐसे हम लोग बैठे रहते हैं, हमारे साथ पर बातचीत होता है, तो मैं बोला कि इन लोगों का वाइट बैलेंस का प्रॉब्लम है और उसको कैसे सॉल्व करेंगे। तो वो मुझे बोले कि सर पहली बात तो ये है कि वाइट बैलेंस होता क्या है फर्स्ट ऑफ ऑल, और रियल वाइट बैलेंस देखा किसने, मैं जो दिखाऊंगा लोग वही देखते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल। वो उन्होंने मेरे हाथ पैसे घुमा के काट दिया, टाइगर का कलर देखा किसने, हर अलग रूप में हर थोड़े देर में वो टाइगर का कलर चेंज होता है, तो मैं कैसे बोलूँगा कि ये येलो है या टाइगर का कलर है या ये कलर है। सो वाइट बैलेंस बोल के कोई भी चीज़ है जो होता है वो हमेशा कंफ्यूजन चीज़ है, बट कंट्रोवर्शियल डिबेट है, ओके, कंट्रोवर्शियल डिबेट है। तो वाइट बैलेंस को पकड़ के कभी कहीं पर कन्फ्यूज नहीं रहना है, एग्जैक्टली इसीलिए उन्होंने बोला कि मैं यहाँ देख रहा हूँ मेरा कंप्यूटर अलग देखेगा, मैं वहाँ देखूंगा अलग दिखेगा, डिस्प्ले में अलग दिखेगा, मैं जिसको प्रिंटिंग करने दूंगा वो अलग प्रिंटिंग करके दिखा देगा। तो वो केयर अबाउट द वाइट बैलेंस, मैं क्यों इतना फिनिकी होऊंगा और उसके लिए मेरा काम छोड़ो, मुझे जो दिख रहा है मुझे वो कैप्चर करना है। एक्चुअली इसीलिए वो बनाया रहता है, एक्चुअली उस साइंस से ये बनाया रहता है, उसमें जो दिख रहा है दैट इज द बेस्ट वन, और आप जो दिखा रहे हो वही द बेस्ट। हमारे ऊपर वो कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि मैं जो दिखा रहा हूँ दैट इज द राइट थिंग, ओके। तो मैं आइदर प्रैक्टिकली उसको चेंज किया है या सही है, जो था वही था, ओके। इसीलिए वाइट बैलेंस में ज़्यादा कन्फ्यूजन नहीं होना है, अगर आपको कहीं पर डाउट लग रहा है देन यहाँ पे C1 बटन से आप चेंज कर सकते हो वाइट बैलेंस। अगर वो देख रहा है कि आपको येलो लग रहा है, ओके, आपको लग रहा है कि यार ये ब्लूइश है, ब्लू जो चेंज कर रहे हो आपको लाइट दिख रहा है, अगर फिर भी कन्फ्यूजन है देन इसके वाइट टेम्परेचर मीटर है, इसके अंदर आप अंदर जाओगे, ओके, आप वहां पे देखो केल्विन है, जो भी केल्विन में चेंज करूंगा चेंज हो रहा है, कभी कभी देखो ब्लू चेंज हो रहा है, टोन चेंज हो रहा है। अगर मुझे लग रहा है कि यहाँ पे फिर भी कंफ्यूजन है तो फिर क्या करूंगा, मैं उसका कलर मोड पे जाऊंगा, ऑपोजिट कलर चेंज करूंगा। अभी देखो पर्पल मान लो मुझे पिंकी स्टोन थोड़ा पसंद है तो मैं पिंकी की तरफ ले जाऊंगा, कैसे मुझे थोड़ा येलो टोन पसंद है या ग्रीन आ रहा है तो मैं थोड़ा ब्लू काटूंगा। तो ये ऑपोजिट डायरेक्शन है, तो आप इसके हिसाब से आपके कलर बैलेंस को कर सकते हो, लॉक करते हैं जो भी टोन होगा आपको मोर और लेस जो आपने देखा है इट विल बी सिमिलर। अदरवाइज क्या होगा कि आप ऑलवेज गेट कंफ्यूज कि अरे हाँ वाइट बैलेंस का बल्ब कभी सही हो ही नहीं रहा है, वो कभी नहीं होगा। एक्चुअली बोलूँ कोई भी बड़े से बड़े फोटोग्राफर भी वो अगर चेक करेगा करेगा प्रॉपर करेगा वो कभी नहीं होगा, अगर आप कोई स्पेशल मतलब टेक्निक यूज नहीं कर रहे हो, कुछ गैजेट यूज नहीं कर रहे हो, तो वाइट बैलेंस कभी सही नहीं होगा, हर कैमरे का अलग होगा। बिकॉज वाइट बैलेंस क्या है, कलर लाइट को लेकर बनाता है, जब हम लोग मैट्रिक्स रखते हैं एक होता है कैमरे के अंदर क्या होता है लाइट, लाइट को मेजर करने के लिए एक चीज होता है लाइट मीटर, को मेजर करने के लिए एक मीटर होता है, राइट, मैट्रिक्स होता है, एक सेंटर वेटेड होता है, एक स्टैंडर्ड होता है, इसके ऊपर भी वाइट बैलेंस चेंज होता है, होता है कि नहीं होता है, होता है राइट, इसके ऊपर भी वाइट बैलेंस चेंज होता है। तो इसके लिए क्या होता है कि वाइट बैलेंस पे ज़्यादा कॉन्सेंट्रेट करना अच्छी बात है, बट कन्फ्यूज रहना कि यार क्या जूम है क्या प्रेजेंट करो,
ये सही बात नहीं है, आप उसको आप जो आपको जो अच्छा लगे आप उसके हिसाब से प्रेजेंट करो, आपको क्या अच्छा लगेगा वो आप इस तरह से बना सकते हो, क्योंकि हर चीज़ बन के नहीं आता है, आपको बनाना पड़ेगा, आप बना सकते हो। डिफरेंस होता है व्यू फाइंडर और मॉनिटर में, कलर डिफरेंस होता है क्योंकि मॉनिटर जो होता है ये LCD और उस पर पिक्सल्स डिजाइन होते हैं और व्यू फाइंडर के अंदर OLED लगा रहता है, ओके 4K OLED है उसके अंदर, तो उसमें और इसमें दोनों में कलर क्वालिटी, सेपरेशन, क्रिस्पनेस बहुत ही डिफरेंस आएगी, लाइट भी डिफरेंस थोड़ा सा आएगा, बट आप उसको कैलिब्रेट कर सकते हो, जैसे यहाँ पे मिरर जाओगे तो एक डिस्प्ले उनका ऑप्शन आएगा लास्ट में आता है, व्यू फाइंडर ब्राइटनेस एंड मॉनिटर ब्राइटनेस एंड व्यू फाइंडर ब्राइटनेस, ओके फाइंडर कलर टेम्परेचर, ये तीनों चीज़ों में जाके आप उसको बैलेंस कर सकते हो मोर और लेस आगे पीछे करके, बट क्वालिटी में डिफरेंस तो आएगा ही आएगा। ओके सो नाउ द फाइनल थिंग, फ्यू थिंग इज लाइक ये कैमरा का जो एल्गोरिथम मैं बोल रहा था, जो कैमरे का मैं ये बता रहा था, सो ये व्यू फाइंडर है, इसका व्यू फाइंडर जो है ये इलेक्ट्रॉनिकल व्यू फाइंडर है जिसमें OLED लगा हुआ है, डिस्प्ले है जो डिस्प्ले आप टच फोकस कर सकते हो, टच मेन्यू नहीं काम करेगा इसका, टच पे फोकस कर सकते हो, फोकस को शिफ्ट कर सकते हो, जो करना है आप कर सकते हैं, ओनली फोकस रिलेटेड हुआ टच में काम कर सकता है, ठीक है। और अगर आपको लग रहा है कि व्यू फाइंडर और इस पर जैसे आप ये करोगे ये ऑटो कट होता है, यहाँ पे एक सेंसर है, जैसे मैं इसको निकाल दूंगा ये क्या देखो ऑटो कट हो रहा है, राइट, मैं यहाँ पे जैसे उंगली लूंगा या हाथ लगाऊंगा तो ये ऑटो कट हो जाएगा, बट अगर मैं इसको थोड़ा सा क्लीन कर दूंगा तो ये ऑटो कट नहीं होगा, इसके अंदर भी सेंसर है, छोटे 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 सेंसर बहुत लगे हुए हैं, तो कम्प्लीटली हाईली टेक्निकल कैमरा है, तो इससे क्या होता है जैसे अभी हम लोग कभी कभी वीडियो शूट करते हैं पास आ जाते हैं चेस्ट के पास आ जाते हैं तो क्या होता है ये कट होकर इस पर चला जाता है, हम कन्फ्यूज हो जाते हैं, तो अब क्या हुआ है कि सेंसर है आप लग कर रहे हो तो थोड़ा सा भी टिल्ट कर दिए, अंदर से तो ऑन ऑफ कर ही सकते हो, आइदर ये रखो दोनों रखो जो रखना है, बट नहीं दोनों काम यूज भी करना है प्लस जरूरत पड़े तो हम इसको थोड़ा सा टिल्ट करके कट बंद कर देंगे, तो बहुत ही सोच समझ के फीडबैक के ऊपर काम किया हुआ है इस पर। Another thing is, video है, 4K video आप record कर सकते हो, nowadays cinematography video is very popular, right? Joystick है, जिससे आप focus shift कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे सब कुछ मान लो पहले 4K का बताता हूँ, joystick का बताता हूँ, video, sorry photo, anything, तो आप लोग क्या करते हैं, S, A, C, DMF क्या है, नया चीज़ है, मैनुअल फोकस, लेंस से करो बॉडी से करो आप कर सकते हो, एस सिंगल शॉट, ए एरिया शॉट, सी कंटिन्यूअस शॉट, DMF क्या है, डिजिटल मैनुअल फोकस, इस पर क्या करेगा कैमरा दोनों काम करेगा, हम मैनुअल कर देते हैं तो कैमरा क्या ऑटो काम नहीं करता है, ऑटो करेंगे तो मैनुअल नहीं काम करता है, राइट, इसमें अगर हम रखते हैं तो ये कैमरा क्या करेगा ऑटो में भी काम कर रहा है, बट आपको लग रहा है कहीं पर माइन्यूट और फोकसिंग स्विच करना है तो आप इसको इसका टाइमिंग डायल बना के फिर उसको वीडियो स्विच कर सकते हो, तो दोनों एक ही साथ काम करता है। फोकसिंग पॉइंट्स है वाइड जोन, सेंटर, फ्लेक्सिबल स्पॉट में भी तीन ऑप्शन है, एफ मतलब मीडियम, लार्ज एंड स्मॉल, क्या होगा स्मॉल मतलब फोकसिंग पॉइंट छोटा हो जाएगा, अगर इसको मैं बड़ा करूंगा लार्ज तो फोकसिंग पॉइंट बड़ा हो जाएगा, तो डिपेंड कि आपको कहाँ पे फोकसिंग पॉइंट लेने जाना है, आप कोई भी शॉट अरेंज किए हो शूट कर रहे हो तो वहाँ पे मैं शॉट ले रहा हूँ बट वो फोकसिंग पॉइंट मेरा बड़ा होने के कारण क्या है वो पीछे बार बार ट्राई कर रहा हूँ नहीं जा रहा है, अभी जैसे ग्रुप फोटो है बीच में जो अभी कैनन लेके बैठे हुए सर उनके पास मैं जाना चाहता हूँ बट क्या कर रहा है कि आपके पास वो होल्ड हो रहा है तो मैं क्या करूँगा फोकसिंग पॉइंट को छोटा कर दूँगा, अभी क्या करूँगा मैं जहाँ छोटा सा कॉर्नर है वहाँ पे कॉर्नर पे ले जा सकता हूँ, जैसे ये मैंने फोकस पॉइंट पास चला गया, सो आप छोटा फोकस पॉइंट कर सकते हैं और फोकस पॉइंट को आप जॉयस्टिक से जहाँ ले जाना है ले जा सकते हैं, देखिए आपका जॉयस्टिक के हिसाब से वो जहाँ लेना है ले सकते हो, सपोज मान लो आप कोई पिक्चर यहाँ शूट कर रहे हो कंपोज के हिसाब से, सपोज यहाँ शूट कर रहे हो
बट अचानक से आपको लगा कि भाई मुझे सेंटर को शूट करना है, जॉयस्टिक को आप एक बार प्रेस करोगे इट विल बी बैक टू सेंटर, ओके। तो ये मूव करो, कहीं पे भी मूव करना है, बट आपको लग रहा है कि यार जॉयस्टिक वहाँ पे है, मैं इसको घुमाना है, खींचना है, उससे आप इसको प्रेस करोगे इट विल बी बैक टू हिज ओरिजिन पोजिशन, तो ओरिजिन पे वो आ जाएगा, फ्लेक्सिबल स्पॉट है एंड एक्स्ट्रा डबल फ्लेक्सिबल लॉक ऑन फोकस है, लॉक ऑन फोकस आपको बता रहा है। आप कोई भी फोकसिंग सिस्टम में रहो, कोई भी फोकसिंग सिस्टम में रहो, इसमें एक फोकसिंग सिस्टम है दैट इज कॉल्ड आई ऑटो फोकस, आई एफ सुना है ना आपने, देखा भी होगा, टेस्ट भी किया होगा, नहीं देखा है, हाँ, तो आई एफ है, आई एफ हम कर सकते हैं। कोई मॉडल है इसको हम आया उसको ट्राई करेंगे, वॉलंटियर मॉडल है या आप हम भी से कोई मॉडल बनेगा, बेहतरीन काम करता है। बाय डिफॉल्ट यहाँ पे एक सेंटर बटन है, सेंटर बटन में बाय डिफॉल्ट कैमरा जब खरीदोगे तो रहेगा, ओके। बट आप इसको रिकॉन्फ़िगर कर सकते हो, जैसे कि बैक बटन कर सकते हैं और लेंस में बटन दिया है, आप इस लेंस को बटन में भी स्विच कर सकते हो, ऑलराइट। तो लेंस का बटन में स्विच करने के लिए क्या होगा, बटन को बोलते हैं फोकस होल्ड बटन, राइट। कैसे होगा कि आप कस्टम की में जाओगे, कस्टम की में हर बटन को आप चेंज कर सकते हो अपनी मर्जी से, तो इसमें तीन नंबर बटन जो है फोकस होल्ड बटन इसको बोला जाता है, इसको जाके हम लोग आई ऑटो फोकस कर सकते हैं। तो क्या होगा, ये बटन से मैं आके फोकस कर सकता हूँ, बिकॉज ये बटन जो कंपनी ने दिया है बाय डिफॉल्ट, इस पर मैं इसे दबा के रखूंगा, अच्छा एक्सप्रेशन है, मुझे क्लिक करना चाहिए, आई जस्ट हैव टू प्रेस इट, ओके। लाइट बाद में देखे, अभी खाली में थोड़ा आई फोकस ऑटोमेटिकली डिटेक्ट द आई, मुझे कुछ नहीं करना है, नॉर्मली कैमरा फोकस करने के लिए स्ट्रगल भी नहीं करना है, कोई भी फोकल लेंथ में मैं पकड़ रहा हूँ, कैमरा पकड़ लिया, बस क्या करूँगा ये बटन को प्रेस करूँगा, कैमरा अपने आप आके घूम लेगा, उसी जगह पर ये बटन को जो मैंने अभी कंफिगर किया था इट विल बी डायरेक्टली डिटेक्ट द आई व्हेरेवर सी मूव, अगर तो आप थोड़ा सा ऐसे कर सकते हैं, राइट। सी मैं कहीं पे भी जाऊँ, इवन आई विल होल्ड दिस कैमरा, अगर मैं देखो सेक कर रहा हूँ कैमरे को एंड इट विल ऑन द आई, सो जब भी मैं इसको क्लिक करूँगा मुझे लग रहा है कि एक्सप्रेशन इज ओके, शटर स्पीड इज ओके, ठीक है, और मुझे लग रहा है कि मुझे थोड़ा सा एंगल चेंज करना है, बट फोकस नहीं छोड़ना है, तब तक मैं इसको होल्ड करके रखूंगा, पकड़ के रखूंगा, वो आपको मैं ही रहेगा, सो दैट इज द बेस्ट पार्ट हियर, आप इसको यूटिलाइज कर सकते हो। आपका भी पोर्ट्रेट शूट करना है बेसिकली, तो पोर्ट्रेट के लिए बेहतरीन है, अगर कोई भी डेली लेंस आप यूज कर रहे हो तो आप डेली लेंस में भी रूम में भी बैठा हुआ है उसको आके फोकस करना है तो आप डेली लेंस से आके फोकस कर सकते हैं, है ना। तो देख कुछ क्रिएटिविटी करना भी है तो हो सकता है, 85 mm कौन कौन यूज करता है, ठीक है, अभी बोलने वाला था मैं। फर्स्ट ऑफ ऑल इस कैमरे में जब लॉन्च किया था कैमरे ने सोनी ने, तो ह्यूमन आई को उन्होंने यूटिलाइज किया था, उसका एल्गोरिथम डाला हुआ था। तो बेसिकली ये करता क्यों है, कैसे करता है, कोई बोल सकता है क्यों होता है, कैसे होता है ये, नो AI मतलब क्या है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, राइट, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। कैमरे में एल्गोरिथम दिया गया है, एनी ह्यूमन फिगर अगर वो देख रहा है कैमरे के हिसाब से, लेंस के हिसाब से, और वो बटन उसका प्रेस है तो सर्च करेगा, उसका एल्गोरिथम बना देगा। जैसे आजकल मोबाइल में क्या हो रहा है, हम देखते हैं तो बट ऑटोमेटिक मोबाइल खुल जाता है, कैसे खुल जाता है, इट इज नॉट AI, राइट, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ओके। हम लोग जैसे देखते हैं मोबाइल ओपन लॉक खुल अनलॉक हो जाता है, तो इसमें भी वैसे ही AI दिया है। अभी उन्होंने क्या डेवलपमेंट किया, इसमें एनिमल AI दिया है, एनिमल AI, एनिमल आई ऑटो फोकस। तो क्या होगा, कोई भी टाइप का एनिमल इन द सेंस पेट हो, कैट हो या मैमल हो, ये तीनों में से कोई अगर रहेगा, और नहीं हुआ अभी तक, ओके, तो
फेस को नहीं पूछना, फेस हुआ है कि लेवर के बर्ड फेस नहीं है, ताकि कोई भी एनिमल हो, कैट हो या घर पे जैसे पेट होता है, कैट इन द सेंस बिग कैट, राइट, ऑल टाइप ऑफ बिग कैट, इसमें ऑलरेडी AI दे दिया गया है, अगर वो कैमरा उसको देखेगा तो कोई भी बुशेस के अंदर हो, एनिमल जैसे छुपे रहते हैं ना पेड़ पत्ते के अंदर छुपे रहते हैं, अगर आप बटन दबाओगे तो ऑटोमेटिकली वो फिगर आउट कर लेगा, वो अगर पत्ते के बीच में एक आंख भी दिख रहा है तो विल फिगर आउट द आई और वो आंखों को फोकस करके लॉक कर देगा, दैट इज हाउ दिस कैमरा कैन पॉप अप। सो यहाँ पे भी आप देख सकते हो ये कुछ नहीं है, यहाँ पे मैं प्रेस कर रहा हूँ नहीं ढूंढ रहा था, वो कुछ नहीं है, और जैसे इनके बाद अगर प्रेस करूँगा तो डायरेक्ट देख रहा है, अगर मैं कोई भी मूवमेंट में करूँ इवन मैं क्लिक करने के बाद भी वो ऑटोमेटिक आपको ढूंढेगा, as well as 85mm को यूज करता है यहां पे मुझे देखिए जे को डिस्टेंस से काम करता है, हां मिनिमम का डिस्टेंस, हां कोई भी डिस्टेंस से काम कर रहा है, देखिए सुपर वाइड है सर, यहां पे वाइड करो भी, हां देखिए अब ये जो मैं जो टारगेट कर रहा हूं ना बहुत फेस हो जाता है, हां ये जो मैं डिस्टेंस के टारगेट किया है सुपर वाइड, यहां समझ आ नहीं आप अगर 10 फीट होगा तो हाई डिटेक्ट दूसरा लेंस लगाता हूँ उसके अंदर, डिस्टेंस के लिए काम करना है, सपोर्ट मैं यहाँ खड़ा हूँ उतना दूर का शॉट तो मेरा छोटा हो जाएगा, राइट, छोटा तो ले लेगा, बट मुझे अगर वहां से जूम करके आउट ऑफ फोकस करना है तो अगर मैं इसको जूम कर रहा हूं थोड़ा ऑन करके,
press the button, find out. Alright, ये 75, 50 mm भी हो, कोई problem नहीं है. Because हम लोग ऐसा कुछ creative बनाते हैं. This is all casual shop, just to guide you. Okay, just to guide you. But आप राइट एंड लेफ्ट चूज कर सकते हो, आपको कौन सा आगे चाहिए आप चूज कर सकते हो. राइट, क्योंकि इस पे दिया हुआ है ऑप्शन. Okay, madam, एक बार यहाँ पे आ जाएंगे. In
ओके हाँ एंटर मांगा मतलब ओके हो गया है ठीक है रजिस्टर वैसे आप क्या करोगे आठ फेस को रजिस्टर कर सकते हो आठ फेस को आप रजिस्टर कर सकते हो आठ फेस को जब आप रजिस्टर करोगे तो किसको करना है ऑब्वियसली अगर आप कोई वेडिंग में जा रहे हो तो दूल्हा दुल्हन दुल्हन का पहले कर लेना भाई नहीं तो दूल्हा पैसा नहीं देगा बोलेगा तो दुल्हन का पिक्चर ही नहीं है फोटो ही नहीं है फिर दूल्हा दुल्हन के पहले उनके फैमिली मेंबर्स लाइक लड़के का माँ बाप है उसके जो रिलेटिव है सबसे बेहतरीन क्योंकि कभी कभी क्या होता है हम नहीं जानते हैं वो बोलेंगे फाइनली क्या बोलते हैं कि सब कुछ तो सही है पर वो मेरे मौसादी का फोटो नहीं है ऐसे ही बोलते हैं ना सब कुछ सही है मेरा मौसादी का फोटो नहीं सब कुछ सही है मेरा वो भतीजे का छोटा भतीजे का एक भी फोटो नहीं है तुम्हारे एल्बम में तो पहले जाके पूछ लेना भाई कौन कौन इंपॉर्टेंट मेंबर है कैमरा में रजिस्टर कर लेना रजिस्टर करने से आपको फिर भूलना नहीं पड़ेगा कैमरा आपको ऑटोमेटिक बताएगा कि भाई ये मेंबर आपके कैमरे में आ रहे हैं अगर मैं कैमरे में बीच में आप सब लोग बैठे हो कैमरा जैसे ऑन करूंगा ग्रीन मार्क आ रहा है तो मैडम को ही वो पहचानेगा किसी को नहीं पहचानेगा कैमरा कितने भी भीड़ हो राइट मैं इसको वाइड एंगल एक लगाता हूँ सोचो टेक्नोलॉजी कहाँ कहाँ जा रहा है आपको इतना फ्लेक्सिबिलिटी दे रहा है देखो पूरा वेट था मैंने किसी को फोकस नहीं किया बस हाफ प्रेस किया फोन किसको पहचान रहा है कैमरा तो अगर उसके अंदर अभी मेंबर मैडम नहीं है अगर मैं यहाँ करूंगा तो उनका दूसरे को रजिस्टर कर रहा है ऑटोमेटिक पास कर रहा है बट वो है तो आप कहीं पे भी लगा दो कैमरा और पहले उनको पकड़ फिकर को पकड़ लेना चाहिए देखो पकड़ रहे तो वो पहले उनके चेहरा को ही पकड़ लेगा अगर आपने ऐसे आठ लोगों का रजिस्टर किया है अगर वो आठ लोग कहीं पे बैठे हुए हैं तो एवरीवन विल बी डिटेक्टेड तो समझ में आ जाए अगर ये उसका फैमिली मेंबर है अगर बैठा है अच्छा एक्सप्रेशन है तो उसका थॉट ले ही लेते हैं हाँ जो तीनों होगा बट प्रायोरिटी जो पहले होगा उसको ग्रीन करेगा बाकी लोगों को छोटा छोटा बॉक्स करके आपको शो अप कर देगा अगर आपको चेंज करना है चेंज कर सकते हो जैसे देखिए पहली बार ग्रुप में बैठे हैं ऐड करोगे तो क्या होगा इनके फेस के साथ पीछे का फेस जितना फेस आएगा वो पहचान नहीं पाएगा इसलिए मैंने इनको बुलाया यहाँ पे ताकि मैं फोटो ऐड कर रहा हूँ ना तो उनका एक क्लीन फोटो होना चाहिए पासवर्ड हम पांच लोगों के पिक्चर में बीच में काट के नहीं देते ना वैसे ऐड करना फिर काम करना तब काम करेगा आपके बीच में से मैं ऐड करके लूंगा तो हमेशा मिसगाइड करेगा आपको मिसबिहेव हो जाएगा ओके तो शंकर दा देखो पहली बात है कैमरा ट्राई करेगा रिकॉर्ड करने के लिए एंटर बट अभी मिसगाइड कर सकता है ओके एंटर में कर दिया रजिस्टर यहाँ पे देखो ऑर्डर एक्सचेंज है आप यहाँ से ऑर्डर एक्सचेंज कर सकते हो जैसे ये मैं पीछे लेना चाहता हूँ सॉरी ये पीछे लेना चाहता हूँ ऑर्डर एक्सचेंज कर सकता हूँ राइट मेरा प्रायोरिटी कौन है फर्स्ट प्रायोरिटी अभी नहीं है प्रायोरिटी तो लिमिट फर्स्ट प्रायोरिटी अभी मैं यहाँ पे करूँगा थोड़ा सा सेकंड प्रायोरिटी सो इट विल वर्क लाइक दैट बोला ना दोनों को एक साथ ही रखा था फर्स्ट प्रायोरिटी मेरा को आएगा देखो
तो मैक्सिमम अभी वो उसमें कुछ छुट रहा है, रिकॉग्नाइज नहीं कर पाया, दैट्स अ डिफरेंट मैटर, बट फर्स्ट प्रायोरिटी मैडम को आएगा इन केस वो अगर बैठे हो गए तो. तो आप फेस रजिस्ट्रेशन कर सकते हो, नहीं चाहिए अभी हर जगह पर एक फेस रजिस्ट्रेशन करके तो काम नहीं होगा, देन डिलीट ऑल, डिलीट ऑल, डिलीट ऑल करोगे वीडियो में भी फेस रजिस्ट्रेशन काम करेगा. ठीक है, आई फोकस नहीं करेगा बट फेस रजिस्ट्रेशन काम करेगा, वीडियो में आई ऑटो फोकस नहीं काम करेगा, आई ऑटो फोकस फॉर स्टिल फोटोग्राफी, R4 में काम करेगा, उस पे दिया है वो अलग से, वीडियो आई ऑटो फोकस एल्गोरिथम 4 पे दिया है, वो आपने ये ऑन किया हुआ है, कलर पिकिंग ऑन किया, कलर पिकिंग आपके तो LCD में फोटो आप देख रहे हो,
ये सेंसर से प्रोसेसर प्रोसेसर से यहाँ पे आ रहा है, प्रोसेस हो गया, इसीलिए तो आप जो देख रहे हो वो क्लिक कर रहे हो, राइट, वही कलर क्लिक कर रहे हो, बट डीएसएलआर में जो देखते हैं वो क्लिक नहीं करते, क्लिक करने के बाद कभी अंधेरा, कभी सही, कभी ओवर भी होता है, कभी सही भी आता है, डिपेंड अपॉन द एक्सपीरियंस, बट इसमें क्या हो रहा है, जो देख रहे हो क्लिक कर रहे हो तो सेंस प्रोसेस ऑलरेडी कर रहा है, प्रोसेसर आपको सिग्नल दे रहा है, देखने के लिए बोल रहा है कि ये मैंने बनाया है, आपको अच्छा लग रहा है तो कैप्चर करो, नहीं कैप्चर नहीं करोगे तो छोड़ दो, आप कैप्चर करोगे तो वही पर्टिकुलर चीज जाके ही सेव होगा, दैट इज व्हाट मिररलेस इज डूइंग। फर्स्ट ऑफ ऑल हाँ, एक बढ़िया क्वेश्चन है, बहुत ही बढ़िया बेहतरीन क्वेश्चन है, हम लोग मिररलेस मिररलेस और मिररलेस मिरर का कंसेप्ट है कि हम लोग काफी सालों से वीडियो कैमरा यूज कर रहे हैं, डज इट हैव मिरर, नहीं है, करेक्ट, मोबाइल कैमरा है, डज इट हैव मिरर, नहीं है, मींस इवन द ओल्ड टेक्नोलॉजी एंड द न्यू टेक्नोलॉजी ऑल आर मिररलेस राइट नाउ, मिरर की जरूरत कहाँ थी, राइट, मिरर की जरूरत कहाँ थी, सो बेसिकली मिरर को फोटोग्राफी टर्म के लिए यूज किया जाता था, वीडियो में नहीं, ये सारे कैमरे जो है वीडियो के लिए परफेक्ट होते थे, फोटो में वो कॉम्प्लिकेशन आते थे, एक टाइम था, ओके, मिररलेस में फोटो क्लिक करने से क्या होता था, फोकसिंग मतलब सब्जेक्ट लैग होता था, क्लिक लैग होता था, मतलब मैं अगर ऐसे एक्शन में हूँ और मुझे क्लिक करना है तो मैं ऐसे एक्शन में शॉट लेता था, वही एग्जैक्ट टाइमिंग में फ्रेंज नहीं कर पाता था, एक्चुअली मोशन को मैं एग्जैक्ट टाइम में फ्रेंज नहीं कर पाता था, मिररलेस में वो तकलीफ था, इसके लिए वीडियो कैमरा में फोटोग्राफी अलाउ नहीं दिया नहीं था, और उन्होंने क्या किया उसको कैसे सॉल्व करें बोल के, जब क्वेश्चन आया, जब इंजीनियर ने डिजाइन किया तो उन्होंने क्या किया कि मिरर डालते हैं और फोकसिंग सिस्टम को हम अलग कर देते हैं, तो उन्होंने क्या किया कि आपने देखा होगा डीएसएलआर कैमरे का मिरर सिस्टम, जो मिरर है उसके नीचे एक सेंसर होता है, वो सेंसर जो होता है वो फोकसिंग को हेल्प करता है, मैं आपको एक वीडियो फोटो दिखाता हूँ, इस कैमरे को
क्या करूंगा, वाइड में रख देता हूं। ओके, अभी जैसे मैंने वहां पे एक बार फोकस किया था, चाहिए हाथ से देखो, ये हैंड को फोकस किया हूं मैं। अभी जब मैं डीएसएलआर में करूंगा और ये हाथ में यहां ले जाऊंगा तो फिर से फोकस करना पड़ेगा, राइट। बट मैंने यहां क्या हाफ प्रेस करके रख देता हूं, देखिए अभी मैं जहां जाऊंगा वो फोकस पॉइंट मुझे फॉलो कर रहा है। तो ये आई साथ हुआ है। हां एग्जैक्टली, हां लेकिन इसका बोलने का मतलब ये नहीं, ये बोल रहा है कि लेंस का क्या फर्क पड़ेगा। आप बोल रहे हैं कि फुल फ्रेम का जो लेंस हम इसमें डालता है तो फोटो में इफेक्ट करता है, क्यों आता है, क्या इफेक्ट करता है, हां वो बताइए क्या इफेक्ट क्या। मिररलेस का लेंस में मिरर वाले में क्यों नहीं लगा सकते, लगा सकते हैं ना, लगा क्यों नहीं सकते। देखो फर्स्ट ऑफ ऑल काम करेगा या नहीं, हां काम करेगा, क्यों नहीं काम करेगा, काम करेगा, बट एडाप्टर लगेगा उसके लिए, इसके लिए एडाप्टर डिजाइन करते हैं। क्या होता है ये बंद कर देता, ठीक है। आपका क्वेश्चन ये है, अभी मैं समझाऊंगा क्वेश्चन कि मेरा मिरर वाला कैमरा है, मिररलेस वाला लेंस है, या मिररलेस लेंस कैमरा है, मिरर वाला लेंस है, मैं इसको कैसे फिक्स करूं। क्या होता था, ये मिरर वाला लेंस है, सपोज मान लो ये मिररलेस है, करेक्ट। तो हम लोग अगर ये मिरर वाला लेंस है तो मिरर वाला लेंस बॉडी कितना होता था पहले, कितना दूर बॉडी आ जाता है, एक है क्या उसका सॉल्यूशन है मेरे पास, मैं आपको बताता हूँ, देखिए। हाँ सॉल्यूशन, इसको हम लोग सपोज मान लो एक एडाप्टर मानते हैं, ठीक है। सो समझाने के लिए सॉल्यूशन निकाला मैंने, ये ए माउंट लेंस है, ए माउंट इन द सेंस डीएसएलआर लेंस है, मिरर लेंस है, ठीक है। डीएसएलआर लेंस मिररलेस में नहीं बैठता, पहली कॉज है माउंट अलग अलग है दोनों का, फर्स्ट ऑफ ऑल हम कैसे बिठाएंगे, बिकॉज ऑफ एक एडाप्टर, इस माउंट का एडाप्टर यहाँ लग गया, इस माउंट का एडाप्टर यहाँ लग गया, फिक्स हो गया, करेक्ट। फिक्स होने के कारण क्या होगा कि ये यहाँ पे लग गया, लग तो गया कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट बीच में क्या हुआ, एक एडाप्टर आया, जिसके लिए क्या होगा, क्वालिटी में कॉम्प्रोमाइज कहाँ पे होगा, लाइट में, क्वार्टर स्टॉप का लाइट कंजप्शन करेगा, बिकॉज यहाँ तक जब लेंस लाइट छोड़ रहा है, इसके बाद ये सेंसर पे लाइट जा रहा है, जिसको बोलते हैं फ्लैंज, ऑलराइट। सो लाइट यहाँ तक छोड़ रहा है, राइट, बीच में क्या है, तो होलो एडाप्टर आ गया, तो होलो एडाप्टर लाइट जब पास करेगा, क्योंकि काला है, बीच से जब लाइट पड़ेगा वो लाइट को थोड़ा सा कंज्यूम करेगा, वैल्यू आपको देगा वही 2.8 का 2.8, 3.5 का 3.5, बट रिजल्ट आपका 2.8 नहीं होगा, इट विल बी लाइक 3.5 और 3 इन बिटवीन, क्वार्टर स्टॉप का लाइट कंजप्शन करेगा, क्योंकि मैं अगर 2.8 को डायरेक्ट शूट करूंगा मिरर लेंस के साथ, मिरर लेंस को तो जो रिजल्ट देगा, मैं मिरर वाला लेंस को लगाऊंगा एडाप्टर के थ्रू, वैल्यू वही रहेगा, आपको मेटा डेटा वही रहेगा, बट वो डार्क हो जाएगी थोड़ा सा, आपको लगेगा कि क्यों डार्क हो गए, पहली बात है। दूसरी बात है, इसको फ्लैंज बोलते हैं, फ्लैंज डिस्टेंस क्या है, इसका फ्लैंज डिस्टेंस और इसका फ्लैंज डिस्टेंस बनाया हुआ है कि इसका रियर और इसके जो है, एक्चुअली एमएम किसको बोला जाता है, पहले बताइए कि लेंस में जो 18 एमएम लिखा है वो क्या है, कैसे है, क्यों है, सेंसर टू, करेक्ट, सेंसर टू रियर लेंस का जो डिस्टेंस है अब जब लगाऊंगा वो 18 एमएम है, इसके लिए ये 18 एमएम का लेंस है, समझ गए। जैसे मैं इसको 135 करूंगा तो क्या होगा कि अंदर का जो रियल लेंस अंदर चला गया अंदर, मतलब सेंसर से वो लेंस का जो डिस्टेंस बढ़ गया अंदर, वो 135 बन गया। जब मैं इसको, तो क्या हुआ कि ये कैमरा 18 से लेके यहाँ तक जो एमएम बनाया हुआ है वो उसी हिसाब से डिजाइन किया है कि इसके अंदर का, इसके अंदर का जो फ्लेंज है वो 18 एमएम का ही फ्लेंज है, करेक्ट। अगर मैं इसमें मिरर वाला लगाऊंगा तो मिरर वाला में कैमरा बड़ा होता था, मिरर वाला ऐसा ही होता था, मिरर वाला, ठीक है, लेंस बन यहाँ फिट होता था, मतलब सेंसर अंदर होता था, यहाँ पे एक क्या होता था, एक मिरर होता था, मिरर के बाद यहाँ पे जाके लेंस बनता था, तो उनका फ्लेंज, इनका फ्लेंज को मेजरमेंट करना पड़ता है, तो उस मेजर के हिसाब से ये उसमें नहीं लगता है और ये उसमें नहीं लगता है, अगर लगाओगे तो एडाप्टर लगेगा, एडाप्टर के हिसाब से वो फ्लेंज का मेजरमेंट किया जाएगा, और वो जो एडाप्टर है वो उस मेजरमेंट के हिसाब से एडाप्टर है, जैसे कोई भी एडाप्टर लगा देंगे तो नहीं काम करेगा, इसलिए ऑटोकॉलस नहीं काम करता, मैनुअल काम करता है, करेक्ट, इसलिए ऑटोकॉलस नहीं काम करता, क्योंकि फ्लेंज मैच नहीं होता है, मोटर काम नहीं कर पाते उसी हिसाब से, तो इसके लिए वो ऑटो पे करते हैं। बहुत आई क्लियर योर डाउट।
तो उस टाइम वो एडाप्टर जब लगाओ ऑटो फोकस काम करे कुछ काम करता है कुछ नहीं काम करता डिपेंड अपॉन द एडाप्टर पॉइंट हाफ पॉइंट जैसे सोनी में आप कैनन के कोई भी लेंसेज लगा सकते हो इसके लिए सोनी में बोलो निकॉन का सोनी का कैनन का कोई भी लेंस सोनी के मिरर लेंस में लगा सकते हो बिकॉज सोनी का जो माउंट है दैट इज इनवर्सल माउंट ओके आप CP2 CP3 PL माउंट कोई भी लेंस आप इस पे डायरेक्ट लगा सकते हो और जो एक्स्ट्रा माउंट्स होते हैं उसके लिए आपका एडाप्टर अवेलेबल होता है तो एडाप्टर के ऊपर डिपेंड करता है अभी तीन टाइप का एडाप्टर मार्केट में अवेलेबल है एक है विल्ट्रॉक्स कंपनी का 7,000-8,000 रुपए में मिलता है ओके एक है MC11 बोल के कंपनी है जो 18,000 रुपए में मिलता है एक है मेटाबोन बोल के मेटाबोन 5 45,000 का 8,000 और 45,000 में फर्क है क्यों फर्क है मेजरमेंट विल्ट्रॉक्स वीडियो में ऑटो फोकस नहीं करेगा फोटो में करेगा बट लैगिंग करेगा सिग्मा फोटो में फोटो ऑटो फोकस करेगा हाई ऑटो फोकस भी करेगा सब कुछ करेगा वीडियो में नहीं करेगा मेटाबॉन फोटो वीडियो दोनों में काम करेगा इसीलिए वो 45,000 है और ये 8,000 है ओके और दूसरा चीज है हाई स्टेबलाइजेशन कैमरा में स्टेबलाइजेशन लेंस में स्टेबलाइजेशन होता है ओके तो आपका मेटाबॉन स्टेबलाइजेशन काम करेगा MC11 विल्ट्रॉक्स इधर सस्ते कंपनी नहीं काम करेगा और दूसरा जैसे आपका क्वेश्चन है सोनी का मिरर माउंट और मिररलेस माउंट पे उसके लिए भी एडाप्टर आता है वो सोनी कंपनी खुद बनाता है खुद के लिए जैसे आजकल अदर कंपनी बना रहे हैं हाँ बट प्रॉब्लम ये आता है कि अगर लाइट कंज्यूमशन होता है और लॉग हो सकता है क्या हमेशा क्योंकि डायरेक्ट लगाना और बीच में लगाना एक जॉइंट और दो जॉइंट में फर्क आएगा थोड़ा सा गड़बड़ कर सकता है ये हो सकता है प्रॉब्लम ओके तो इससे अगर आपको बचना है तो डायरेक्ट नेटिव लेंस लगाओ नेटिव लेंस में अगर आपको पैसा नहीं हो रहा है तो ठीक है यार थर्ड पार्टी कंपनी बना रहे हैं सस्ते में बना रहे हैं वो लगाओ बट एडाप्टर के थ्रू लगाना है रिस्की क्या होता है अगर कनेक्ट सही से नहीं हुआ अब ठीक है इंपोर्टेंट शॉट है और मिसबिहेव करने लगा तो फिर हो गया खत्म था उससे अच्छा तो मैं थर्ड पार्टी संभाल लेगा एंटीलिस्ट तो संभाल लेगा एडाप्टर मिसबिहेव कर सकता है एडाप्टर मिसबिहेव कर सकता है एडाप्टर तो थर्ड पार्टी कंपनी है ना थर्ड पार्टी को आप रिलाई नहीं कर सकते आपका जो एडाप्टर है आपका जो सोनी का एडाप्टर कोई भी देखो जब जॉइंट है ना कनेक्टर है एक लेंस एक एडाप्टर तो एडाप्टर फिर बॉडी में बीच में दो जॉइंट है डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है तो एडाप्टर में कुछ भी गड़बड़ी हुआ या जॉइंट में कुछ भी गड़बड़ी हुआ मिसबिहेव करेगा दैट इज लॉजिकल कोई अगर बोल रहा है नहीं करेगा आई डोंट एक्सेप्ट करेगा ही करेगा आइदर वो वेब को बना रहा है वही तो बोल रहा कुछ भी अब करेगा भी और काम भी कर सकता है सही कोई नहीं है बट बेटर है डायरेक्ट लाइन आगे कुछ करो और कोई क्वेश्चन भी पीएल मोड लगता है ना अब पीएल मोड लगा के आप उसको लॉक कर दो पीएल माउंट के लिए डिजाइन पीएल माउंट के ई माउंट में पीएल माउंट लगता है हमारे तो बॉडी में भी पीएल माउंट डायरेक्ट आता है द FS7 Mark II वो डायरेक्ट पीएल माउंट उसमें आप लेंस लगाओगे और उसमें ऐसा घुमाओगे से लॉक होगा राउंड लॉक लॉक दैट इज ओरिजिनल फॉर द पीएल माउंट एनी मोर क्वेश्चन रिगार्डिंग पीएल माउंट पोस्ट प्रोडक्शन में कोई सॉफ्टवेयर एक्सेस है आगे सर ये सारी चीजें हम आगे क्लियर करेंगे क्योंकि हम लोग पास काफी टाइम है फूल खा लेते हैं करेक्ट फिर छोटा मोटा चीजें पर्सनल भी बात कर लेंगे ऐसा कोई नहीं है नहीं नहीं छोटा मोटा नहीं आपका क्वेश्चन जाहिर है इन द सेंस किसी को पर्सनल भी पूछना है वो भी पूछ सकता है आफ्टर फूड हम लोग और थोड़ा आगे वीडियो भी बात करेंगे আর আমাদের নিউ ব্যারাকপুর ইউনিটের সেক্রেটারি আমার খুব ভাই আমার মানে বন্ধু আমার দাদা আমার ভাই যাই বলুন না কেন লীলা দিদা তুমি আমার সামনে আসো আর আমার এক আরেক ভাই এসছে এখানে হ্যাঁ তাকেও আমি এখানে ডাকছি এবারে আমি আমার সংস্থা থেকে
শুভকামনাতে আমি দেবকে বলছি পুষ্পস্তবক এবং নিমন্ত্রণ দিয়ে আজকের অনুষ্ঠান করা হবে। কাঞ্চন শ্যামলাবাড়ি থেকে এসো, কাঞ্চন আসো, আসো কাঞ্চন, তাদের একটু বড় করে নাও। আমাদের উত্তর চব্বিশ পরগনা সভাপতি, সেই ইউনিটে আমিও রয়েছি, আমি সহসভাপতি হিসাবে যোগদান করছি। আমার গানটারই হচ্ছে আমাদের সৈবদা, আমাদের তাকে কিছু বলবার জন্য বলছি, তারপরে আমি সম্বর্ধনার মাধ্যমে অনুষ্ঠানটা শুরু করবো। ইয়ে রানীর একটা মেমেন্টার ফোন নিয়ে আসুন। আমাদের ইউনিটের আমাদের দমদম ওয়েলফেয়ার অ্যাসোসিয়েশন ফটোগ্রাফার ওয়েলফেয়ার অ্যাসোসিয়েশনের দেবু, আমাদের সেক্রেটারি দেবু ফুল দিয়ে আমাদের সভাপতিকে উত্তর চব্বিশ পরগনা ফটোগ্রাফার অ্যাসোসিয়েশনের সভাপতিকে বরণ করে নিচ্ছে। মেমেন্টো নিয়ে আসেন তো, মেমেন্টো নিচ্ছে তো, আপনাদের মেমেন্টো দিয়েছ, ভালো করে ছবি তুলো রবি, ঠিক আছে। আজ আমাদের আমাদের আমার মানে খুব কাছের আর কি খুব ভালোবাসার নীলাদিদা, নীলাদিদা হচ্ছে আমাদের নিউ ব্যারাকপুর ইউনিটের সেক্রেটারি এবং আমাদের প্রেসিডেন্ট, প্রেসিডেন্ট প্রেসিডেন্ট এবং সেই সঙ্গে উত্তর চব্বিশ পরগনা কমিটির সহ সম্পাদক, তাকে আমাদের কনভেনার বিচিত্ররঞ্জন বারিক মহাশয় বরণ করে নিচ্ছে আজকে। ইনি হচ্ছে আমাদের একটা রেকর্ডধারী লোক, মানে এনেকে স্মরণ করে আমরা সবসময় চলি, আছে না? আচ্ছা তোমার পরিচয়টা একটু, নিউ ব্যারাকপুরের সম্পাদক বিশ্বজিৎ সরকারকে পুরুলি বাবা দিয়ে বরণ করে নিচ্ছে। রবি রবি আসো, আচ্ছা ইয়ে রঞ্জিত, তো রঞ্জিত আর ওর পরিচয় কাঞ্চন ঘোষ, খুব ভালো ছবি তোলে, ও দেশিকল ব্যারাকপুর ইউনিট থেকে, না শ্যামনগর ইউনিট থেকে, তাকে পুষ্পস্তবক দিচ্ছে রতি বা ইভেন্ট দিয়ে সম্বোধনা জানছে। হ্যাঁ ওয়েস্ট বেঙ্গল ফটোগ্রাফি যে অনুষ্ঠানটা হয়েছিল সেখানে ওর প্রথম পুরস্কার পেয়েছিল চন্দননগরে, সবার মনে আছে ছবি তোলে। আচ্ছা আমাদের সভাপতির কাছে দু একটা কথা শুনি, সুরঞ্জনের কাছ থেকে আমরা দু একটা কথা শুনি। নমস্কার, আমার থেকে সিনিয়র দু একজনই আছে, বাদ বাকি মোটামুটি সব সমবয়সী এবং জুনিয়ার, যে বন্ধু ভাই বলা যেতে পারে। খুব ভালো অনুষ্ঠান, খুব ভালো লাগলো এখানে এসে, পরিবেশ সত্যি খুব ভালো। আগামী দিনে এরকমভাবে আপনারা অনুষ্ঠান করুন, অবশ্যই আসবো, চেষ্টা করুন। আমি না আসি, সেক্রেটারি আসবে, প্রভুদা আসবে, নীলাদিদা আসবে, হাবিব আসবে, যে হোক কেউ আসবে, অবশ্যই থাকবো আপনার সঙ্গে। এবং দমদম ফটোগ্রাফি ওয়েলফেয়ার অ্যাসোসিয়েশনকে আন্তরিক ধন্যবাদ জানাই। তবে আমাদের একটা জিনিস একটুখানি আমার খারাপ লাগলো, সেটা ব্যক্তিগতরূপে আমি বলছি যে আমরা সবাই তো একই ছাতার তলায় রয়েছি, নর্থ চব্বিশ পরগনা ফটোগ্রাফি অ্যাসোসিয়েশন, ছোট্ট করে একটু তার নামটা দিলে ভালো লাগতো আমার মনে হয়, এটা ব্যক্তিগত বলছি। হ্যাঁ তো এই জিনিসটা একটু খেয়াল রাখুন, ভালো লাগতো, সবাই তো আমরা একই ছাতার তলায় রয়েছি, আমরা আলটিমেটলি নর্থ চব্বিশ পরগনা বাইরে কেউ নেই। ওকে থ্যাংক ইউ, ধন্যবাদ। এই সম্বন্ধে একটুখানি ইয়ে করে দিচ্ছি আমার প্রেসিডেন্টকে, এই ওয়ার্কশপটা সম্পূর্ণভাবে যেটা হয়েছিল সেটা হচ্ছে ম্যাচিউরিটির আগে, মানে একজন জায়গা হওয়ার কথা ছিল, আমাদের এটা দায়িত্ব দিয়েছে
যে এই ওয়ার্কশপটা কন্ডাক্টেড করার জন্য। এরপর থেকে সোনি যে ওয়ার্কশপটা হবে সেটা উত্তর চব্বিশ পরগনা এবং যে যে স্থানীয় ইউনিটগুলো আছে সেটা যৌথভাবে করা হবে। এইটা থেকেই শুরু হচ্ছে আমাদের কাজটা, ঠিক আছে? এই আমাদের রাস্তা আমাদের শুরু হবে। যাই হোক, এবারে তো আমাদের লীলা দিদাকে দু একটা কথা বলার জন্য বলছিলাম। উপস্থিত আজকের এই ওয়ার্কশপে সমস্ত বন্ধুরা, বন্ধুরাই বলছি কারণ আমরা সবাই একসঙ্গে এই কাজকর্ম করি, উপবিষ্ট বিচিত্র দাদা রয়েছে, আমার সহসভাপতি বা প্রদীপ দা এবং শুভ্রবু রয়েছেন আমার পাশেই এবং আপনারা ওয়ার্কশপটা আমরা যারা এসেছি উপস্থিত হয়েছি এখানে প্রত্যেকেরই শিখতে এসেছি এবং আজকের এই ওয়ার্কশপ থেকে আমরা কিছু নিয়ে যাব এই মানসিকতা নিয়ে এসেছি এবং এরকম এই ধরনের ওয়ার্কশপ আরও বারবার হোক এটা আমরা চাই এবং আমি আশা করব যে এ ধরনের ওয়ার্কশপ যদি প্রদীপ দ্বারা আরও অ্যারেঞ্জ করে আমরা অবশ্যই তার পাশে থাকবো এবং আজকের ওয়ার্কশপে বেশি বলবার কিছু নেই, আমরা শেখার দিন, সুতরাং আর কিছু না বলে প্রত্যেক অভিনন্দনে আমার বক্তব্য শেষ করবেন। ধন্যবাদ, ধন্যবাদ। তাহলে আমরা আমার মূল পর্যায়ে চলে আসি, শুরু করে দিন, শুরু করে দিন। ধন্যবাদ সবাইকে। शादी किया हुआ है, ठीक है, रिलेटिव्स का मैरिज हमने देखा है, सो किसने अपने शादी का या अपने फैमिली मेंबर के शादी का डीवीडी कैसेट, सीडी कैसेट जो भी आता है कितने बार देखा है? अच्छा क्वेश्चन है ना, सबके चेहरे पे स्माइल आ रहा है। इस बार कौन एक बार किसने देखा है, एक बार से ज्यादा? सर 20 बार देखे हैं, इनके लिए तो रेस्पेक्ट बनता है, किसी ने एक से दो बार नहीं देखा होगा, am I right or wrong? करेक्ट। सो जब हम अपने फैमिली मेंबर का शादी का केस है, डीवीडी सीडी जो भी है, पेन ड्राइव हो, जो भी हो, जो वीडियो बनता है, एक से दो बार नहीं देखे हैं, तो हम कैसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि हमारा वीडियो जो है हम उसको बहुत, मतलब लोग हमारा वीडियो को देखेंगे जब खुद हम नहीं देख पा रहे खुद के फैमिली मेंबर को? ओके, सो क्या होता है कि हम लोग एक क्वेश्चन में पूछूंगा कि भाई शाहरुख खान का मूवी जो आता है, कौन सा है, एक रंग थे गेरुआ बोल के गाना है, उसको कितने बार देखे हो? हर कोई बोलेगा 10 बार 20 बार 15 बार, am I right? बट उसी जगह पे जब मैं पूछता हूँ कि भाई आपके फैमिली मेंबर हो, तो खुद के फैमिली मेंबर है ये, तो चलो एक्टर एक्ट्रेस है, प्रोजेक्टेड है, वहाँ पे सब कुछ जो रियल में शादी हुआ है सब कुछ, वो अगर हम एक से दो बार देख नहीं पा रहे हैं और इसको हम 10 बार 20 बार देख रहे हैं तो कहीं ना कहीं तो गड़बड़ है, राइट? क्यों गड़बड़ है? क्योंकि हम जो वीडियो बनाते हैं, हम जो वीडियो बनाते हैं या जिससे बनवाते हैं, एडिटिंग करते हैं, हम लोग कहीं ना कहीं कोई कुछ मिस करते हैं और वो क्या मिस करते हैं वो हमको फाइंड आउट करना है बेसिकली। सो किसने, किसको पता है क्या क्या मिस करते हैं हम लोग वहाँ पे? कुछ नहीं मिस करते, अगर कुछ नहीं मिस करते तो फिर तो हमारा तो थिएटर बिग पिक्चर होना चाहिए, फिर तो सबको ही देखना चाहिए, खुद भी बार बार देखना चाहिए, बट क्यों नहीं देखते, बिग पिक्चर नहीं बन पाता है बिकॉज हम लोग वाओ इफेक्ट मिस करते हैं ऑलवेज, करेक्ट? कोई भी शॉट देखने के बाद उसको दोबारा रिटेक करके देखने का जो मजा आता है वो हम कभी नहीं करते हैं,
मिस करते हैं, वहाँ पे छोड़ देते हैं। सो इसके लिए क्या होता है कि कोई भी वीडियो हम एक बार से दो बार को वो भी जबरदस्ती पकड़ के, आज देखेंगे आप बैठ के बोल के जबरदस्ती पकड़ के बिठाएंगे तब देखते हैं मजबूरी से। सो वाओ इफेक्ट कहाँ से आता है और वो वाओ इफेक्ट है क्या? दीज आर ऑल वाओ इफेक्ट्स जो आप लोग एक्चुअली हमारे एडिटिंग में नहीं डालते हैं, शूटिंग में हम भूल जाते हैं, स्किप करते हैं, रेगुलर करते हैं। सो आज के टाइम में जो जनरेशन है, पहले क्या होता था कि जब शादी होता था तो पापा मम्मी बोलते थे कि वीडियोग्राफर फोटोग्राफर जो भी हमारे वेडिंग फोटोग्राफर होते हैं तो उनको खुद पापा मम्मी सिलेक्ट करते थे, और हमारा शादी है घर में, बेटे का शादी है, बेटी का शादी है, आप काम दे दो हम शूट कर लेना। बट आज के टाइम में कम्प्लीटली डिफरेंट है। आज लड़का लड़की शादी का काम देखते हैं, ऑनलाइन पे सर्च करते हैं, चेक करते हैं उसका कैसा काम है, क्या है, सब कुछ देखने के बाद फिर हाँ बोलते हैं। प्राइस मैटर करता है बट सब जगह पे आजकल मैटर नहीं कर रहा है, क्योंकि काफ़ी लोग आजकल शादी में जितना पैसा स्पेंड कर रहे हैं बेसिकली वेडिंग सूट पे, फोटो सूट पे काफ़ी पैसा स्पेंड हो रहा है मार्केट में, बट हम लोग नहीं कर पाते हैं बिकॉज हम लोग उस चीज़ को देते नहीं हैं, मिस करते हैं, वो वाओ इफेक्ट क्रिएट नहीं कर पाते हैं। सो वाओ इफेक्ट कहाँ कहाँ से आएगा? दो तीन चीज़ों से आएगा। आइदर शूटिंग के टाइम पे आप लोग कुछ स्लो मोशन, कुछ क्विक मोशन, टाइम लैप्स, विजुअल इफेक्ट्स, शॉर्ट्स, जो विजुअल आपको दिमाग में ये रहना चाहिए कि मेरा एडिटिंग में क्या होगा अगर मैं ये शॉट लूँगा। हम शॉट ले लेते हैं भूल जाते हैं, क्योंकि शॉट हम लेते हैं, एडिटिंग कोई दूसरा करता है, पर उसके माइंड को भी स्टडी करना है कि भाई वो अगर एडिटिंग करेगा, अगर मैं ये शॉट लूँगा और उसको मैं समझाऊँगा कि मैंने ये शॉट ये सोच के लिया था, तो उसको बताऊँगा तो वो उसको प्रॉपरली एडिटिंग करेगा। सो ऐसे कुछ इफेक्ट्स होते हैं जो हम लोग हमेशा मिस करते हैं, इसके लिए हम खुद ही इंटरेस्ट नहीं लेते देखने के लिए। वो स्लो मोशन हो सकता है, क्विक मोशन हो सकता है, और स्लो मोशन हो सकता है तो कैसे कैसे जगह पे होगा, कहाँ कहाँ स्लो मोशन अच्छा लगता है? राइस फेक्ट है, फ्रेंकली बेंगोली ट्रेडिशन मुझे नहीं पता ज्यादा। जो नेशनलाइज है ओवरऑल संगीत में, ओवरऑल संगीत में वरमाला के टाइम पे, सिंदूर के टाइम पे हम लोग क्या होते हैं, नॉर्मल शॉट लेते हैं, बट ये मेजरली बहुत लोग हैं जो स्लो मोशन पे शॉट लेते हैं और वो थोड़ा सा इफेक्ट क्रिएट करता है। दो कैमरा शॉट है या डबल कैमरा सेटअप है, दो कैमरे के साथ एक फ्रंट है एक साइड से, सो ये सारे थोड़ा सा इफेक्ट क्रिएट करते हैं स्लो मोशन का। अदर थिंग जैसे कि एडिटिंग, एडिटिंग के टाइम में भी क्या होता है कि यहाँ पे कट शॉट एडिटिंग हो रहा है या अभी भी वो बाहर फुल वर्षा वाला एडिटिंग होता है, डिपेंड करता है राइट, कि कोई मतलब फ्लावर घूम घूम के आ रहा है और एडिटिंग हो रहा है उसमें वो चेहरा दिख रहा है, सो दिस काइंड ऑफ एडिटिंग इज ऑल्सो स्पॉइलिंग द एंटायर मूड ऑफ द विजुअल्स। जो हम लोग व्यू करते हैं, जो देखते हैं ना, उन लोगों का माइंड को ये पूरा कम्प्लीटली स्पॉइल कर देता है। कुछ जगह पे वीडियो के साथ इंक्लूडेड होता है, कुछ जगह पे फोटो दे देते हैं, एक फोटो बार बार आ रहा है आ रहा है आ रहा है, कभी ये गाने पे घूम घूम के आ रहा है, कभी वो गाने पे घूम घूम के आ रहा है, बट फोटो क्या है, दो, एक लड़का का एक लड़की का, दो एंगल ही था और कुछ था ही नहीं शॉर्टेज से। सो ये सारी चीज़ों में ना एक्चुअली बहुत ही मिसअंडरस्टैंडिंग है, प्रॉब्लम्स होते हैं। ओके, वैसे मैं एक वीडियो देखता हूँ, मतलब रन करता हूँ, अभी दिखाता हूँ आपको। ऑब्वियसली मैंने शूट नहीं किया, जो विशाल पंजाबी का शॉट है, आपको देख के अच्छा लगेगा बिकॉज इट्स अ बंगाली ट्रेडिशन। ओके, बंगाली ट्रेडिशन का वीडियो है। थोड़ा सा हाई बजट वीडियो है, ठीक है, एक दो वीडियो में ट्रेंड के लिए बता रहा हूँ, क्या ट्रेंड चल रहा है वैसे के लिए, थोड़ा लाइट थोड़ा कम करें, द पर्सन यू यू आर इन लव विद, थोड़ा लाइट कम कर दिए आप, ही क्लियर दिखे वहां पे, कब से जा रहा है ये ट्रेजर वीडियो है।
fear of it, wants you, needs you, likes to spend time with you. When you meet somebody who is connected so much, there's a question, what's the reason or what could it be? He fixed me, my life will be a disaster. My life's changed like a lot. We accepted each other without judging each other, helped each other. You're not going into it like we're in. You know the mistakes you made. So you know what you're not supposed to. And you know what you've been missing on this. Thank you.
रखा हुआ है। करना है क्या नहीं शूट करना है क्या क्या स्किप करना है कौन क्या शूट करेगा अपना प्लान करना है।
कम्प्लीटली शॉर्ट्स को प्लान करना है, शॉर्ट्स के बाद आप जब एडिटिंग एडिटर को दोगे उसी हिसाब से आपको एडिटिंग के लिए दोगे। तो एक्चुअली एक फिल्म कैसे बनता है पता है, फिल्म बनाने के लिए एकदम जो प्लान होता है प्योरली डिफरेंट प्लान होता है, मे बी कभी यहाँ पे डी ओ पी होगा उसको पता होगा। तो कम्प्लीटली प्लान है, प्लान ये है कि शूटिंग उनका एकदम छोटा सा पार्ट है, एकदम शूटिंग एक छोटा सा पार्ट है। क्या होता है कि पहले तो उन्होंने स्क्रिप्ट प्लानिंग कर दिया कि ये भाई ये स्क्रिप्ट है इसके ऊपर काम होगा, ऐसा नहीं कौन सा स्क्रिप्ट में कहाँ पे एक्टर एक्ट्रेस आएंगे और कौन सा डेट है, ऐसा डेट वो लोग सिक्वेंस में प्लान नहीं करते हैं, बस आप प्लान कर लेते हैं एकदम लिख के आज ये अवेलेबल है, आज अवेलेबल है कौन सा जगह पे है, ये जगह पे है, चलो उस जगह का कौन सा लोकेशन अच्छा लग रहा है, कौन सा सिक्वेंस में जा रहा है, ये पाँच नंबर पार्ट आज रिकॉर्ड कर देंगे भाई, एक नंबर बाद में करेंगे कोई प्रॉब्लम नहीं है, लास्ट एंडिंग पहले से शूट हो गया होगा, फर्स्ट स्टार्टिंग एंड शूट नहीं हुआ होगा, तो शूटिंग उनके लिए कोई मेजर चीज नहीं है। पहले तो उनका प्लानिंग होता है, प्लानिंग होने के बाद प्रोडक्शन हाउस जो होगा वो जाएगा जगह रेकी करने के लिए, लोकेशन रेकी करेगा, लोकेशन रेकी करके आएगा, फिर शूटिंग अरेंजमेंट होगा, शूटिंग हो जाएगा। उसके बाद सबसे बड़ा तकलीफ क्या है कि डाटा बैकअप, तीन तीन जगह डाटा बैकअप होगा, डाटा बैकअप के बाद में थोड़ा फास्टर बोल रहा हूँ आपको, डाटा बैकअप होने के बाद क्या होगा कि वो डाटा एक डिजास्टर लोकेशन पे जाएगा, अगर कुछ कल को अर्थक्वेक हो गया, कुछ डाटा लॉस हो गया, इतना लाखों का करोड़ों का जो स्पेंड है पानी में चला जाएगा, इसलिए एक डिजास्टर लोकेशन एक जो डायरेक्टर होता है उसके पास रहेगा और एक जो एडिटर होता है उसके पास रहेगा, तीन तीन लोकेशन पे वो डाटा जाता है, एडिटर जो चूज किया जाएगा उसको स्क्रिप्ट दिया जाएगा, वो स्क्रिप्ट के हिसाब से पहले क्या करेगा खाली ट्रिमिंग, कुछ एडिट नहीं करेगा, खाली शॉट को ट्रिमिंग करेगा, उसका काम होगा शॉट को ट्रिमिंग करना, ट्रिमिंग करने के बाद वो दूसरे जगह पे जाएगा जहाँ पे उस पर एनिमेटेड VFX विजुअल इफेक्ट्स लोड होगा, इंस्टॉल होगा विजुअल के हिसाब से, फिर से वो अलाइनमेंट होगा, फिर अलाइनमेंट हो गया, अलाइनमेंट के बाद फिर वो चला जाएगा दूसरे किसी के पास म्यूजिक के पास। ओके, गाना अलग शूट हुआ है, फिल्म अलग शूट हुआ है, तो पहले गाना और वो मैच करके फिर वो फिर जो गाने के पास जाएगा गाना वाला उसको अटैच करेगा, सब अटैच होने के बाद ट्रिम लाइन क्लियर होने के बाद जाएगा डबिंग के लिए सबसे लास्ट, फिर क्या है एक्टर को बुलाया जाएगा डब करो, जो माइक यूज करते हैं कैमरे में, ओके क्या माइक यूज करते हैं, शॉर्ट कॉल यूज करते हैं, ये सारे यूज करते हैं, वो ओनली फॉर रेफरेंस, ओनली फॉर रेफरेंस लिप सिंकिंग करने के लिए, पता है वीडियो में शूट करते हैं क्लिप बोर्ड आता है, वो क्लिप बोर्ड से क्या काम होता है उसका, क्या करते हैं क्लिप बोर्ड से सीक्वेंस लिखा रहता है भूल जाते हैं, एनीवन जब रिकॉर्ड रोल बोलेगा आगे आगे थप करके मारेंगे, जब आवाज आएगा थप करके उसमें एक वेव फॉर्म क्रिएट होगा बड़ा वाला, ओके जो रिकॉर्डर साउंड रिकॉर्डर उससे एक वेव फॉर्म क्रिएट करेगा, कैमरा रिकॉर्ड चालू हो गया साउंड रिकॉर्डर अलग से लगा हुआ है, दोनों का वेव फॉर्म को मैच करने के लिए वो बॉक्स यूज किया जाता है, उसको बोलते हैं ठीक है, उसको जब फट करके आवाज आता है ना, आवाज आने के बाद तो क्या होगा साउंड वाला जो आवाज देगा अचानक से हाई डीबी साउंड लेगा, ओके हाई डीबी साउंड क्या होगा एक लंबा लाइन आएगा उधर से कैमरे में, एक लंबा लाइन आएगा, सो उस लंबा लाइन को उस लंबा लाइन पे आगे छोड़ देंगे जब एडिटिंग करने के टाइम पे साउंड को, तो ऑटोमेटिक वो सिंक हो जाएगा, तो उसके लिए वो यूज किया जाता है क्लिप बोर्ड, उसमें सिक्वेंस लिखा जाता है डायरेक्टर नोट करने के लिए कि भाई ये क्लिप बोर्ड ये सिक्वेंस मजा नहीं आया, वो एक उसका असिस्टेंट डायरेक्टर लिखता रहता है इसके बैठ के कि कौन सा सिक्वेंस अच्छा है, पाँच नंबर लिख दिया तो क्या होगा सर्च नहीं करना पड़ेगा, पाँच नंबर डायरेक्ट लाए उसको डायरेक्ट सिंक कर दिए, फिर उसी जगह पे जब एडिट जब साउंड डबिंग होता है उसी जगह पे फिर से वो क्लिपिंग होता है तो उसके साथ वो सिंक कर देंगे, तो ये सारे सिंकिंग के लिए, अगर सिंक थोड़ा सा भी गड़बड़ हुआ तो पूरा सत्यानाश। सो ऐसे ही वीडियो एक टीडीएस जॉब है, एडिटिंग प्रोसेस बहुत लंबा है, फाइनली फिर उसके बाद आउटपुट निकालो ये निकालो फिर दो टेस्टिंग के लिए दो। So, let's talk about this camera. Hello, sir. Actually, my question was not there. My question was launched before lunch. I had asked that the steel raw mode after shooting, suddenly an album has 100-150 pictures. But every picture's dynamic range, color balance, light balance, is different. But we have seen that in one album, 100 shots are taken. 100 शॉट का ही एक्सपोजर एक ही बार, तो
होता है आपने जो बोला मैंने पूछा है सोनी का ऐसा कोई सॉफ्टवेयर है क्या और उसका उसका सिस्टम क्या है। देखो सर ने क्या बोला कि ऐसा कोई सॉफ्टवेयर है क्या, मैंने देखा है कुछ एल्बम में जो सारे फोटो एक जैसा लगता है, मोनोटोनियस हो गया फोटो, शायद किसको अच्छा लगे, बट मैं लिए पर्सनली मुझे ऐसा नहीं लगेगा क्योंकि मुझे वेरिएशन चाहिए। आप फोटोशूट कर रहे हो दिन में रात में लो लाइट पे, वेरिएशन के लिए कर रहे हो राइट, सबका टोन एक्सपोजर इक्वल हो गया तो फिर मजा नहीं आएगा, बट होता है। आपका भी आंसर सही है, सॉफ्टवेयर है मार्केट में बहुत सारे सॉफ्टवेयर देते हैं, आप सॉफ्टवेयर प्लगइन्स आते हैं, प्लगइन्स डाल के आपका सबका टोन एक ही साथ कर सकते हो, बट उसमें मजा क्या होगा मोनोटोनी। आप जो पिक्चर देखो एक ही लगेगा, कोई ड्रामेटिक पिक्चर भी आपको एक ही लगेगा, कोई बुरा पिक्चर जो थोड़ा सा स्टैटिस्टिक पिक्चर है वो भी एक ही लगेगा, जो बहुत सारा मतलब लाइट का शॉट है वो भी अच्छा ऐसे ही लगेगा, तो वो एक्चुअली मोनोटोनियस हो जाएगा सर। रिक्वेस्ट मेरा मतलब ये रहेगा कि आप थोड़ा सा वेरिएशन दें। आप जो बोल रहे हैं सही बोल रहे हैं, नो डाउट, मैं आर्गुमेंट नहीं करना चाहता, बट अगर आप बोलो के यहाँ पे जितने लोग बैठे हैं किसको मोनोटोनियस चाहिए हाथ उठाइए, कोई नहीं उठाएगा, किसको वेरिएशन चाहिए हाथ उठाइए, सब हाथ उठाएंगे। दिस इज व्हाट एक्चुअली द मेंटालिटी इज पब्लिक। सो क्या होता है कि प्लगइन्स आते हैं फोटोशॉप के अंदर, प्लगइन्स आते हैं फोटो फेयर में मिलते हैं, उस पर फोटोशॉप का कोई काम ही नहीं है, बताइए तो रात में आप डे लाइट स्विच करके HMI लाइट लगा के शूट कर रहे हो तो अलग बात हो गया, दिन बना के शूट कर रहे हो, बट रात का शॉट हम रात को ही छोड़ते हैं, ग्लास का यूज करना ही नहीं है आज के टाइम में, ग्लास कौन यूज कर रहा है, वेरी रेयर लोग पब्लिक यूज कर रहे हैं बिकॉज उनका सबको एम्बियंस चाहिए, एम्बियंस लाइट चाहिए राइट, एम्बियंस लाइट के लिए ग्लास यूज नहीं करते, ग्लास मारने से क्या हो रहा है इधर बाउंस कर रहा है। देखो यहाँ पे एक कैमरा है आपको मैं दिखा रहा हूँ, एकदम क्रिएटिव कैमरा है, बहुत ही क्रिएटिव कैमरा है, क्या है ये फ्लैश है, मैं अगर नॉर्मली की पिक्चर को क्लिक करूंगा तो क्या हो रहा है, पिक्चर उनके ऊपर लाइट आ रहा है, पीछे सारे डार्क जा रहे हैं राइट, इसके लिए क्या है एम्बियंस मुझे मिलाने, तो लोग क्या करते हैं हाउस फ्लैश को बाउंस करते हैं, इसका एक फैसिलिटी ये है कि आप इस कैमरे को फ्लैश को बाउंस कर सकते हो, फ्लैट पिक्चर देखो स्मूथ हो गया, जो इनके ऊपर लाइट आ रहा था और पीछे डार्क जा रहे थे अभी देखिए सब इक्वल हो गए, फ्लैश भी फायर हो गया मेरा। सो आप जितना टिल्ट करना चाहते हो उतना टिल्ट कर लो, पूरा बाउंस करना है हल्का बाउंस करना है, हाँ एक उंगली आपको यूज करना पड़ेगा नो डाउट, बट क्या होगा आप बाउंस कर सकते हो। सो आज के टाइम पे पब्लिक क्या कर रहा है कि एम्बियंस को ज़्यादा कैप्चर करना चाह रहे हैं, क्योंकि मैंने डेकोरेशन किया है इतना सारा क्रिएटिविटी लाइट लगाया हुआ है, झूमर लगाया है, क्लास मार के या फ्लैट करके मुझे उसमें कोई मज़ा नहीं आएगा, तो इट शुड बी ग्रेजुअल, अगर डेप्थ नहीं मिल रहा पिक्चर में तो फिर मज़ा क्या है पिक्चर का राइट। ओके लेट्स गो टू वीडियो पार्ट, आएगा आपका वीडियो का ऑप्शन,
आपको वीडियो में सटर प्रायोरिटी एपर्चर प्रायोरिटी प्रोग्राम या मैनुअल किस पे शूट करना है आप यहाँ पे शूट कर सकते हो। मैनुअल पे आप चूज कर रहे हो मतलब आपका सारा सटर काम करेगा एपर्चर काम करेगा। यहाँ से आप 4K चूज कर सकते हैं। एक नंबर फोटो के लिए है, दो नंबर मेन्यू जो है वीडियो के लिए है। आपको चूज करना है फोटो और वीडियो जो चूज करना है। वीडियो पे भी जब चूज करोगे आप क्या करोगे 4K अगर 4K कर रहे हो। नेक्स्ट है HD अगर आप हाई रेजोल्यूशन फुल HD करना चाहते हो। नेक्स्ट है ABCHD थोड़ा सा लो रेजोल्यूशन होगा बट फुल HD होगा। ओके बाइट मेगाबाइट ट्रांसफर रेट थोड़ा सा कम हो जाएगा। तो अभी हम लोग नॉर्मली इस पे करते हैं XMCS। आप इसमें चूज कर सकते हो 25P 50 या 100। फ्रेम रेट P क्या होता है P करेक्ट प्रोग्रेसिव। ओके इसमें एक आईडी आता है पता है फिल्टरलेस। क्या होता है दोनों में डिफरेंस? डिफरेंस ये होता है जो सिग्नल ट्रांसमिट होता है आई जो होता है वो एक्चुअली ब्रॉडकास्ट के लिए ज़्यादा यूज होता है। 1, 3, 5, 7 करके वो डाटा ट्रांसमिट करता है। 2, 3, 4 वो बाद में 2, 4 जो ऑड इवन नंबर को वो रोक देता है बाद में उसको ट्रांसमिट करता है। बट हम पी में जब करते हैं तो 1, 2, 3, 4, 5 करके वो ट्रांसमिट करता है जिससे डाटा स्मूथ हो जाता है जंप नहीं आता है मॉयर नहीं आता है। ओके स्काई में मॉयर आता है लाइन्स आते हैं। ओके इमेज फटा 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 जैसा लगता है वो आई में शूट करोगे तो ऐसे लगता है। सो जो एक्चुअली भी थोड़ा सा हाई क्वालिटी शूट करना चाहते हैं वो पी में शूट करें। अगर किसी को ट्रांसमिशन करना है आप इमीडिएट शूट कर रहे हो आप किसी को भेज रहे हो या आप IP शूट कर रहे हो तो आप इसमें कर सकते हो। एम होता है मेगाबाइट बाइट ट्रांसफर रेट। एम होता है मेगाबाइट ट्रांसफर रेट। जितना मेगाबाइट ट्रांसफर रेट ज़्यादा होगा उतना कलर इन्फॉर्मेशन आपको ज़्यादा मिलेगा एडिटिंग में आपको ज़्यादा स्कोप मिलेगा। SNQ सेटिंग 100 25 का डबल 50 150 में वही है हमारा नॉर्मल जो फ्रेम रेट होता है 24 करते हैं ना हम लोग NTSC में इंडियन फ्रीक्वेंसी सिस्टम। अरे वही दोनों का डिफरेंस बता रहा हूँ चाहिए 100 भी दोनों का फ्रेम रेट हो गया। नहीं नहीं वो अलग पूछ रहे थे ये तो देखो दोनों का फ्रेम रेट हो गया 100 P बट कलर इंफॉर्मेशन 60 ms मतलब मेगाबाइट है कम रहेगा 100 ज़्यादा रहेगा। 100 P में ही करना है बट आपको डेटा ज़्यादा भरना नहीं है कार्ड में तो आप इसको कर सकते हो बट आपको बोलना सब कुछ हाई चाहिए तो आप 100 ms पे जा सकते हो इसके लिए। और जैसे उन्होंने बोला 50 क्या है 100 क्या है तो हम लोग का नॉर्मली जो फ्रिक्वेंसी सिस्टम होता है 24 होता है NTSC में इंडिया में 25 होता है तो 25 का जो फ्रेम रेट होता है हम उसको डबल कर देते हैं तो 50 होता है उसका डबल कर देंगे स्लो। इतना डबल करते जाएंगे स्लो मोशन बढ़ता जाएगा आपका कैमरा स्लो मोशन परफॉर्म करेगा। ओके तो नॉर्मली 24-25 करेंगे ठीक है। सुनिए 25 कर रहे हैं बट कभी मैं वीडियो शूट कर रहा हूँ और कोई एक्शन शॉट है टेंस है तो 25 में तो ब्लरी लगेगा ना इफेक्टिव नहीं बनेगा। इसके लिए क्या करते हैं हम लोग उसको डबल कर देते हैं 50 P फिर भी लग रहा है आपको ब्लर लग रहा है तो आप उसको क्या करोगे स्लो 100 P तो इसके लिए हम लोग उसको डबल पे कैलकुलेशन करते हैं। तो जितना आप डबल कैलकुलेशन करोगे ये आपका उतना बेहतरीन बनता जाएगा। SNQ यहाँ पे एक SNQ सेटिंग है ऊपर भी SNQ लिखा हुआ है। जब ऐसे ये डायल में SNQ पे डालूंगा तो यहाँ पे क्या होगा आप स्लो मोशन इन बॉडी बना सकते हो वीडियो 100, 50, 25। ओके ये नॉर्मल हो गया उसका डबल उसके नीचे तो 1 frame वीडियो भी आप बना सकते हैं। 1 frame वीडियो क्या होता है 1 FPS वीडियो कभी इसने नहीं बनाया होगा क्या होता है ये क्विक मोशन वीडियो। लोग आते हैं स्पीड में चले जाते हैं आपको लगता है ना क्या हो रहा है मार्चिंग गन्स जैसा घूम रहे बंदे सारा चीजें दैट इज कॉल्ड डन बाय 1 FPS। टाइम लैप्स फोटो में भी हो सकता है वीडियो में हो सकता है ये आपको डायरेक्ट वीडियो बना कर देगा। ओके सीक्वल टू टाइम लैप्स बट टाइम लैप्स लैप्सिंग होता है इसमें लैप्सिंग नहीं होता है ये कंटिन्यू रिकॉर्ड करेगा ठीक है।
आपका हर मूवमेंट दिखेगा बट स्पीड दिखेगा, टाइम लैप्स में आपका हर मूवमेंट नहीं दिखेगा, आप यहाँ दिखोगे ना वहाँ दिखोगे वहाँ दिखोगे ऐसा, बट स्पीड में रन होता है इसलिए समझ नहीं पाते हैं। हाइपरलैप्स, हाइपरलैप्स मूवमेंट करते करते करेंगे तो हाइपरलैप्स हमने। और वीडियो में ये ड्राइव सिस्टम है, ये ड्राइव सिस्टम अभी नॉर्मल है, तो क्या इसका काम क्या है एक्चुअली, ये आप फास्ट करोगे स्लो करोगे आपके ऊपर डिपेंड करता है। नॉर्मल में रखता हूँ, नॉर्मल रखने से क्या होता है कि जब भी मैं फोकस चेंज करूँगा, फोकस पॉइंट मैं अभी सेंटर रखता हूँ आपके लिए क्योंकि दिखाने के लिए, ऑलराइट। अभी क्या होगा, इस कैमरे का बेनिफिट है जैसे आपने पूछा था बहुत देर पहले मिररलेस में क्या इतना बेनिफिट मिल रहा है, तो इसमें क्या है जब आप वीडियो बनाते हो जब फोकसिंग आप करते हो जैसे ऑटो स्विच करोगे कैमरा ऑटो स्विच करेगा फोकस, मुझे कुछ करना नहीं पड़ेगा, जैसे मैं यहाँ पे हूँ वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ ऑन है रिकॉर्ड चालू हो गया, मुझे कुछ करना नहीं है, जैसे मैं सर के पास चेंज करवा लीजिए फोकस अपने आप स्विच हो जाएगा, उनके पास इनके पास आऊँगा उनके पास फोकस आ गया, पीछे आ गया फोकस, तो मैं फुल जूम पे ठीक है। अभी जैसे मैं यहाँ से वहाँ ले आया हूँ ये फोकस में है, मैं जहाँ पे ले जाऊँगा इट विल बी ऑटोमेटिकली स्विच, अभी मैं क्या रखा था नॉर्मल पे रखा था, इसको मैं चाहूँ तो फास्ट कर सकता हूँ, फास्ट करने से क्या होगा देखिए फास्ट करने से रिकॉर्ड जैसे ऑन करूँगा जैसे मैं चेंज करूँगा फास्ट ये थोड़ा सा फास्ट चेंज होगा, तो शायद ये आपको पसंद आए या ना आए थोड़ा सा जर्की भी लग सकता है, तो जब शिफ्ट हो रहा है ट्रांजिशन थोड़ा सा फास्ट हो रहा है, और स्लो करूंगा तो और स्लो हो जाएगा, अभी मैं स्विच करूंगा इसको फोकस कर रहा हूँ ठीक है, बहुत ही स्लो मोमेंटली फोकस करेगा, अभी इनसे मैं उनके पास ले जा रहा हूँ शिफ्ट होगा बट स्लो होगा क्योंकि मैंने वो स्लो डायरेक्शन दे रखा है, तो इसका एक बेनिफिट ये होता है कि मिररलेस में ये बेनिफिट होता है, मिरर में क्या होता है फोकस लॉक कर देते हो आप या फोकस स्विच कर नहीं पाते हो, अगर हाफ प्रेस करके करते हो या जर्की होके जाता है, तो ये सब प्रॉब्लम होता है जो फोकस मिररलेस में बेटर होता है। ऑडियो लेवल ऑडियो रिकॉर्ड करते हैं सब भाई है, ये जैसे आवाज़ आ रहा है हमिंग साउंड, ऑडियो रिकॉर्ड करते हैं इसमें एक ऑडियो लेवल है, हम ऑडियो रिकॉर्ड करते हैं तो कभी कभी कहाँ फंसते हैं जब डीजे शूट करते हैं, कौन कौन फंसता है फंसते हैं म्यूजिक डांस प्रोग्राम संगीत कहीं बॉडी कैमरा रिकॉर्ड साउंड कर नहीं पाता है, हम एडिटिंग करके डालते हैं क्यों नहीं कर पाता है बिकॉज उसमें डीवी कंट्रोल लेवल नहीं है, ओके तो इसमें डीवी कंट्रोल लेवल है, देखिए जैसे मैं यहाँ पे आवाज कर रहा हूँ उसका जो बार है दिखाई दे रहा है आपका बार फुल जा रहा है, बट अब क्या करूंगा मैं इसको कंट्रोल कर दूंगा कम कर दूंगा, अभी सपोज मान लो म्यूजिक जोर जोर से बज रहा है देखो मेरा साउंड कितना है -20 से ज्यादा बढ़ नहीं रहा है, हेलो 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 देखो नहीं बढ़ रहा है, इन द सेंस मैं जब डीजे रिकॉर्ड करूंगा तो -20 के नीचे में जब डीवी को सेट करूंगा तो जितना भी जोर से आवाज आए ये हायर नहीं करेगा, इसमें फटेगा नहीं आवाज, स्मूथ साउंड को रिकॉर्ड कर पाएगा, इन बॉडी में रिकॉर्डर लगाओगे तो भी हायर माइक लगाओगे तो भी आप कंट्रोल कर सकते हो, अभी क्यों कंट्रोल करते हैं बिकॉज हाई लेवल साउंड लो लेवल साउंड, अभी ये हाई लेवल साउंड है इतना ज़्यादा जरूरत नहीं है तो मैंने 3 रखा है, बट अभी अगर कोई मीडिया शूट करना है 3 में तो नहीं आएगा तो कोई साइड में शूट क्यों कर रहा है, तो मैं डीवी को क्या करूँगा बढ़ा दूंगा, डीवी हमेशा माइनस में कैलकुलेशन होता है, जितना मैं नीचे जाऊंगा उसका साउंड लेवल देखो इतना हाई होगा, तो दूर का साउंड को भी मैं रिकॉर्ड कर सकता हूँ उसके अंदर, तो ये एक आपका बेनिफिट है, इसलिए 7x3 ऑडियो के लिए भी परफेक्ट काम करता है, ऑडियो साउंड और डिस्प्ले ऑन है, विंड नॉइज को आप ऑफ रखा हुआ है इसको ऑन कर दीजिएगा तो जो फड़फड़ाता आवाज आता है ना वो आवाज आपका कम हो जाएगा, तो
हमें आवाज है वो कम हो जाएंगे। ये मार्कर लेवल है, सारी चीजें आप अपने हिसाब से यूज कर सकते हो। स्टेडी शॉट, स्टेडी शॉट क्या है? फाइव एक्सिस स्टेबलाइजेशन जिसको बोला जाता है। बॉडी के अंदर फाइव एक्सिस स्टेबलाइजेशन है, अपने हिसाब से वो बैलेंस करता है अगर आपका हेड सेट हो रहा है तो। अभी देखिए मैं इसको बंद करता हूँ एक बार, स्टेबलाइजेशन को मैं ऑफ कर देता हूँ, ठीक है, और एक वीडियो में रिकॉर्ड करता हूँ। तो जैसे मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, माइक के ऊपर रिकॉर्ड कर रहा हूँ, मेरा हाथ का देखो वाइब्रेशन आपको समझ में आ रहा है। थोड़ा सा जैसे मैं इसको ऑन करूंगा, जैसे स्टेडी शॉट ऑन करूंगा, अभी देखिए वाइब्रेशन पूरा बंद हो जाएगा। ये जूम लेंस में लगाएंगे ना तो ज्यादा पता चलेगा आपको। ये वीडियो देखिए, आपको मोरल लेंस लगेगा, ट्राइपॉड शॉट है। और ये देखो मैंने स्टडी शॉट ऑफ कर दिया, लहर आ रहा है। सो स्टडी शॉट बहुत ही इंपॉर्टेंट है, फाइव एक्सिस स्टेबलाइजेशन इसका बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और फाइव एक्सिस कैसे होता है, बॉडी में तीन एक्सिस दिया गया है और लेंस में दो एक्सिस दिया गया है, दोनों मिला के फाइव एक्सिस होता है। तो लेंस में दो एक्सिस क्या होता है, एक होता है ईओ, अगर आपका हाथ ऐसे हिल रहा है, एक होता है पिंच, आपका हाथ अगर ऐसे हिल रहा है, एक होता है एक्स, अगर आप ऐसे मूवमेंट कर रहे हो, एक होता है वाई, अगर आप ऊपर नीचे मूवमेंट कर रहे हो, और एक होता है रोल, कैमरा का रोल ही हो रहा है। तो ये पांच को मिला के फाइव एक्सिस का ये हैंडल कर सकता है आपका कैमरा को। आप ये पांच टाइप का हैंड अगर आपका सेट हो रहा है, हिल रहा है, तो ये आप बैलेंस कर सकते हैं। दूसरा चीज है फाइव एक्सिस स्टेबलाइजेशन तो है, ये फाइव स्टॉप लाइट को भी आपका बैलेंस करेगा। फाइव स्टॉप लाइट को कैसे बैलेंस करेगा, एक टेली लेंस आप लगा रहे हैं, क्या अभी 200 एमएम पे लग गया हूँ। चलो मैंने कैमरे को क्या किया, 400 एमएम पे रखा है फोकल लेंथ, 400 एमएम, ओके। तो 400 एमएम में कटर स्पीड कितना होना चाहिए, 400 एमएम पे शटर स्पीड कितना होना चाहिए, थंब रूल और हम लोग शटर स्पीड कैसे चूज करते हैं, ऐसे ही मेरे मरीज अपने मर्जी से लगा देते हैं। 400 से ज्यादा होना चाहिए, हाइपर फोकल लेंथ तो एक चीज होता है। 200 एमएम से 400 एमएम का शॉट है, लेंस है, कोई भी लेंस लगाता हूं मैं, जो भी 70 हो, 70-200 हो, जो भी हाइपर फोकल लेंथ, मतलब 200 एमएम मतलब आपका शटर मिनिमम 200 होना चाहिए मिनिमम, ओके। ये 400 mm है, 100 400, मतलब आपका शटर 400 से नीचे उतना मतलब रिस्क है, ऊपर गया तो ठीक है कोई प्रॉब्लम नहीं है, नीचे गया मतलब रिस्क है। कहां गए आनंद कर रहे हैं। सो क्या होता है, 400 आपको रखना चाहिए, थोड़ा बीच में मजाक होना चाहिए रहे। सो 400 शटर मैं अगर रखता हूँ, देखिए 400 मैंने रखा तो मुझे लाइट नहीं मिल रहा है सही से, इसके लिए क्या कर रहा हूँ मैं, ISO बढ़ा रहा हूँ। कितना ISO, 20,000 ISO, तब जाके मेरा जिनके ऊपर जा रहा है वो अब सो रहा है, ठीक है। तो अभी क्या हुआ, ये लाइट मुझे लाने के लिए, तो ये लाइट मुझे लाने के लिए 400 शटर स्पीड 5.6 20,000 ISO लगा, बट मेरा कैमरा 5x स्टेबलाइजेशन है,
5.5 स्टॉप तक बैलेंस कर सकता है, तो क्या होगा कि मैं इसको 5 स्टॉप डाउन कर सकता हूँ, जैसे 1, 2, 3, 4, 5 हाफ स्टॉप पर पकड़ लो 100, तो 100 में क्या ओवर हो जाएगा, तो ऐसा 1, 2, 3, 4, 5, 20,000 से 4,000 ऐसा सब में आ गया। तो इतना स्टॉप तक मैं इसको डाउन करके भी फोटो शूट करूंगा तो मेरा हाथ सेक नहीं होगा। एक्चुअली कंपनी यही बोलता है, जो 5.5 स्टॉप 5x बोलता है यही मीनिंग है उसका। ऑलराइट, अभी इस कैमरे में हम क्या कितना शूट कर सकते हैं, मैं चैलेंज देखता हूँ 40 1/40 पॉसिबल है 400 mm जी, ऐसा और कम हो जाएगा हाँ। अभी मैं क्या कर रहा हूँ, नहीं ये है 100 400, अभी मैं क्या कर रहा हूँ सटर को ये आपका ISO ओके सॉरी ऑप्टिकल स्टडी शॉट इसको बोलते हैं DR IS, इसको बंद कर रहा हूँ, ठीक है बंद कर दिया। अभी मैं पिक्चर क्लिक कर रहा हूँ, एक पिक्चर आपका, ठीक है देखो हैंडसेक हो रहा है मेरा, अभी क्या आएगा पिक्चर थोड़ा सा वाइब्रेशन आया, पर देखो आप हाथ का कंपनसेशन समझ में आ रहा है। अभी मैं इसको ऑन कर रहा हूँ, ठीक है कंपनसेशन कम हुआ, देखो हुआ समझ में आ रहा है। सो मैं चैलेंज ले सकता हूँ कि 1/40 में भी ये पिक्चर में क्लिक कर सकता हूँ 400 पे, और कम कर सकते हैं 20 कर सकते हैं 10 इसके हो जाएगा 20 में करके देखते हैं। अभी सर का है ऑफ है ओके, पिक्चर आउट से गया, अभी ऑन करके देखता हूँ वही 5x आ गया। अभी ये देखिए इसमें आउट है और दूसरी जगह पे क्रिस्प है। सो ट्रिक्स ले सकते हो आप ऐसे 5x स्टेबलाइजेशन पे। एनीवे 5x हम लोग आते हैं दूसरे में वीडियो पे। कोई पूछ रहा था एडिटिंग का, राइट कोई एडिटिंग का पूछ रहा था, इसमें एस लॉग है, इसको बोलते हैं एस लॉग, ठीक है प्रोफाइल देखिए सेटिंग नहीं है, मैं कैमरा ले लेंस वाइड लगा देता हूँ, भाई मैंने क्या किया मैं पूछना था एस लॉगिंग गामा लॉगिंग क्या है, तो क्या है कैमरा में एक्चुअली ये हम लोग जब नॉर्मली वीडियो रिकॉर्ड करते हैं वीडियो मोड पे हम लोग डाल देते हैं, चलो इसको वीडियो मोड पे डाल दिए ISO में कपल में जानबूझ के इसको ब्राइट किया हूँ राइट दिखाने के लिए कि ये देखो ये जो कुर्सी है इसमें कोई डिटेल्स नहीं है, एक्सपोजर 2.800 1600, बट अगर आप कॉन्ट्रास्ट सिचुएशन में या शेडो सिचुएशन में जहाँ पे बहुत अंधेरा है और जहाँ पे बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रास्ट है, हम लोग 1 बजे 2 बजे के टाइम पे शॉट शूट करते हैं, तो इसमें क्या है ना पिक्चर प्रोफाइल एक ऑप्शन है, ये वीडियो के लिए प्रोफाइलिंग किया गया है। जब जैसे मैं चेंज करूँगा उसका मतलब ऑटोमेटिक कलर चेंज होता रहेगा, आगे डिटेल ओके 7 जो होता है पिक्चर प्रोफाइल S-Log 2 है, जैसे मैं इसको S-Log 3 करूंगा और स्मूथ हो जाएगा। S-Log 2 एक्चुअली ब्राइट को कंट्रोल करने के लिए होता है, S-Log 3 शेडो को ओपन करने के लिए।
ओके आप शेडो एरिया में शूट कर रहे हो, अंधेरा है तो आप एस लॉक 3 यूज करोगे तो जो डार्क एरिया है वो खुल जाएगा। लाइट एरिया में शूट कर रहे हो, बहुत ज़्यादा लाइट आ रहा है, आप वीडियो में क्या है आपने सब कुछ लगा दिया, बस पोलराइजर तो लगा नहीं पाओगे क्योंकि वीडियो तो मूवमेंट होता है, पोलराइजर हमेशा कभी यहाँ काट देगा लाइट कहाँ काट देगा, तो क्या ना एस लॉक 2 आप यूज करोगे। अभी क्या हो रहा है जब मैं एसलॉग को शूट कर रहा हूँ तो आपका जो कलर है वो फीका फीका हो जाएगा, क्यों? क्योंकि उसने क्या किया 18% ग्रे उसके ऊपर चढ़ा दिया, 18% ग्रे उसके ऊपर उसने कोटिंग कर दिया क्योंकि ब्राइट एरिया को बचाना था, शेडो एरिया को खोलना था, करेक्ट? तो उसने 18% ग्रे चढ़ा दिया। ये फुटेज आपको ऐसे ही फीका फीका लगेगा, उसको लेके आप जब आपके एडिटिंग टेबल पे डालोगे तो उसके उसके लिए एक चीज आता है, उसका नाम होता है LUT, लट। सुना है किसी ने लट? LUT, लुक एट टेबल। किसी ने कोई एडिटिंग नहीं करता? LUT, हाँ LUT बोलते पता है आपको, LUT लुक एट टेबल बोलते हैं, इसको जैसे उस पर डालोगे और LUT आप उसके ऊपर डाल दोगे तो क्या होगा, ये ऑटोमेटिक अपने अपने कलर पे आ जाएगा, जो एरिया शेडो था जो डार्क था वो कंट्रोल रहेगा, बट आपको जो कलर टोन चाहिए था वो कलर टोन आपको आ जाएगा। आप खुद भी बना सकते हो, खुद बना के ना रेड को रेड बना सकते हो, ब्लू को ब्लू बना सकते हो। ओके एक स्लो मोशन रिकॉर्ड शूट करते हैं, देन वी हैव अ आई थिंक मॉडल शूट और समथिंग एंड आई हैव अ फ्लाइट आल्सो, आई हैव टू लीव। मैडम को बुलाएंगे, कौन है फोन हमारा? पिक्चर प्रोफाइल में देखो कोई नहीं दिखते है, आप देखिए ये इसमें एस्ट्रो गामा है, एस्ट्रो गामा 3 है, 20 20 20, ये सारे लॉग आप क्रिएट कर सकते हो, अपने हिसाब से डिजाइन बना सकते हो, सेव कर सकते हो। ये जो दिया है ना ये आपको सैंपल दिया है, सैंपल तो जैसे अभी PP1 सैंपल है, इसको मैं सिनेमा 3 से सिनेमा 2 पे जाके सेव कर सकता हूँ, तो अभी सेव आपके हिसाब से आपने 5-6 को लाइन कर लेना, रेडी कर देना। ओके Thank you.
कैमरा लीजिए, किसके पास कार है? आपके पास था ना सोनी का कैमरा, किसके पास है? क्या एक्चुअली मैं सेकंड कैमरा क्यों यूज कर रहा हूँ, क्योंकि मैं नीचे से किसी को बोलूंगा दो शॉट ले, फ्रंट शॉट लूंगा, नहीं बोला था कुछ बना सकते हैं क्रिएटिव। Bidar, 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 b